सर, الحمد لله. اچھا سوری تھوڑا لیٹ ہو گیا. میں ایک راستے میں تھا اور وہاں پہ انٹرنیٹ کا تھوڑا ایشو ہوا, لیکن کوشش کی میں نے اپروچ کرنے کی لیکن نہیں کر سکا. نے آج جو ہے نا کوئی بات نہیں سر, تھوڑا اسپیڈ اپ کرتے ہیں چیزوں کو. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کل والا جو ہمارا ڈسکشن تھا انٹروڈکشن ٹو فری لانسنگ کا, وہ چیز سمجھ میں آ گئی تھی؟ اور اس کے بعد پھر میں نے ایک اسائنمنٹ دیا تھا کہ آپ نے ملٹیپل فری لانسنگ چینلس پہ اپنے اکاؤنٹس بنانے, تو کس کس نے بنا لیے ہیں, کس کس کو ایشوز ہیں. جس کو ایشو ہے صرف وہ ہینڈ ریز کر دیں. جی عطا الرحمان, کیا ایشو ہے؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر میں نے freelancer.com پر میں نے اپنا اکاؤنٹ بنایا ہے اور میں نے وہاں پر اپلائی بھی کیا ہے, اور مجھے دو ایک ایشو آ رہے ہیں. ایک تو مجھے وہاں سے کلائنٹ کا جو رپلائی آیا ہے اس میں مجھے کچھ چیزیں ڈسکس کرنی ہے, اگر وہ آپ بتائیں. کلائنٹ کا رپلائی آیا ہے؟ نہیں نہیں, میں صرف بات کر رہا ہوں کہ اکاؤنٹ کریشن میں اگر آپ کو کوئی ایشو آیا ہے تو وہ مجھے بتائیں. ٹھیک ہے جی. رخشندہ, ثنا. السلام علیکم سر, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ وعلیکم السلام. جی سر, مجھے پوچھنا یہ تھا کہ میرے فائیور اور اپورڈ میں دونوں میں ہی آئی ڈی بنی ہوئی ہے, لیکن وہی بات, مجھے ڈومین مینشن کرنا نہیں آ رہا. مطلب میں ابھی انیشیلی اسٹیج پہ کیا سروس پرووائڈ کروں, یا اسے ابھی ہولڈ پہ چھوڑ دوں؟ ابھی ہولڈ پہ چھوڑیں. اکاؤنٹ بن گیا ہے آپ کا, بس یہ مجھے بتائیں. جی اکاؤنٹ بننے میں تو کوئی ایشو نہیں آ رہا. ٹھیک ہے جی. ثنا جی, سر میرا اکاؤنٹ نہیں بن پا رہا ہے. پھر اس میں وہ ای میل آئی ڈی ڈالتی ہوں تو وہ پھر آگے چل ہی نہیں رہا, اور سیکنڈلی وہ پھر جب گوگل سے بھی میں اگر کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتی ہوں تو بھی نہیں ہو رہا ہے, اور وہ کہہ رہے بزنس آئی ڈی ڈالیں, وہ تو میرے پاس کوئی نہیں ہے سر. آپ نے براؤزر چینج کرنے کی کوشش کی؟ جی سر. اور اس پہ بھی نہیں ہو رہا؟ میں نے 3 دفعہ ٹرائی کیا, نہیں ہو رہا مجھ سے. ٹھیک ہے, اس کو دیکھتے ہیں. ای میل کا کوئی ایشو ہوگا اس کو ڈسکس کرتے ہیں. جی رافیہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, میرے جو ہے اس پہ ٹویٹر میں مسئلہ آ رہا ہے اور لنکڈ ان کی اس میں پرابلم آ رہی, باقی دونوں فائبر اور اپورک تو ہو گئے. کیا ایشو آ رہا ہے اس میں؟ جو ہے نا سر, وہ کیا کہتے ہیں, جب میں اپنے وہاں پہ وہ ڈیٹیلز ڈالتی ہوں نا, تو جو ہے نا وہ مجھ سے پزلس کا کہتے ہیں, میں پزل سالو کرتی ہوں تو وہ وہاں پہ پزل سالو ہی نہیں ہو رہا, ایک لاسٹ کا رہ جاتا ہے. وہ مجھ سے بار بار ٹرائی اگین کہہ جا رہے ہیں, حالانکہ میں اپنے لیپ ٹاپ سے کر رہی ہوں, اور میں نے 2-3 دن تک کوشش کری, مسلسل یہی پرابلم آ رہی ہے بس. ٹھیک ہے. اور میں نے ویڈیوز دیکھ کے بھی کرا وہاں پہ یوٹیوب پہ, تو جو ہے نا کہ ہاؤ ٹو کریٹ اکاؤنٹ ان لنکڈ ان اور ٹویٹر, بس یہی پرابلم آ رہی ہے سر. اچھا, اور باقی جو میں نے کون کون سے پلیٹ فارمس بولے تھے کہ اکاؤنٹ بنانا؟ سر اپنے فائیور, اپ ورک اور فیس بک, انسٹاگرام, یہ سب بولے تھے. میں کل کی بات کر رہا ہوں, کل کے لیکچر کے ساتھ جو میں نے دی تھی. سر کل تو آپ نے یہی بتایا تھا, باقی اگر کوئی بتانا چاہے تو بتا دیں. میں تو یہ اسائنمنٹ یہی والا پڑھا تھا آپ کا. ٹھیک ہے.
अच्छा जी, सिनेरियो ये है कि या तो शायद आप लोग जो है ना फेसबुक ग्रुप को फॉलो नहीं कर रहे हैं प्रॉपरली, या फिर उसमें जो है ना अगेन ऑब्जर्वेशन जो है ना वो लैक कर रही है, कि आप फोकस से चीज़ों को देख नहीं रहे कि हो क्या रहे हैं। इसमें हो सकता है शायद कहीं जो है ना आपकी अटेंटिवनेस का इशू हो, कहीं आपकी इंटेंट का इशू हो कि कितना आप ज़्यादा इसमें फोकस्ड हैं, और कहीं जो है ना जेन्युइन आपकी स्लिप ऑफ माइंड भी हो सकता है। कल जो मैंने लेक्चर अपलोड किया था ना, लेक्चर 7, उसके साथ मैंने एक असाइनमेंट नंबर 3 भी अपलोड किया था, जिसमें मैंने कहा था क्रिएट एंड अपडेट योर प्रोफाइल्स ऑन लिंक्डइन, अपवर्क, फाइवर, फ्रीलांसर, क्रेगलिस्ट, गुरु, पीपल पर आर, आई राइटर, आई फ्रीलांस, प्रोजेक्ट फॉर हायर एंड सिंपली हायर। जिस तरह हमने अपवर्क पे अपना एक अकाउंट क्रिएट किया था, मैं चाह रहा था कि उसी तरह से आप कोशिश करें इन सारे अकाउंट्स पे, इन सारी वेबसाइट्स पे अपने अकाउंट क्रिएट करने की, और अगर उसमें कोई इश्यू आता है तो वो हम आज डिस्कस कर लेते। बट आई बिलीव कि मोस्ट ऑफ यू हैव नॉट सीन द असाइनमेंट, और जब देखा नहीं है तो फिर उसको किया भी नहीं होगा ऑब्वियसली। ठीक है, तो चलें फिर इसको इसी तरह से लेके चलते हैं कि आप लोगों के पास जब टाइम हो, जब अवेलेबिलिटी हो, तो आप लोग इसको फर्दर कंटिन्यू कर लिएगा। कल की क्लास में हमने पढ़ा था इंट्रोडक्शन टू फ्रीलांसिंग, फ्रीलांसिंग क्या होती है, और हमने पढ़ा था कि हाउ टू स्टार्ट फ्रीलांसिंग, आप किस तरह से फ्रीलांसिंग स्टार्ट कर सकते हैं। व्हाट इज फ्रीलांसिंग में हमने देखा था कि इफ़ यू वांट टू बी, पहले तो हमने देखा था कि फ्रीलांसिंग इटसेल्फ है क्या चीज़, और उसमें आप किस किस फील्ड में मेनली जस्ट ओवरव्यू कि आप कोई भी सर्विस जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं, और उसके बेनिफिट्स एंड ड्रॉबैक्स क्या हैं। उसके साथ जब हम हाउ टू स्टार्ट फ्रीलांसिंग की तरफ गए थे, तो हमने कुछ पॉइंट्स थे जो डिस्कस किए थे, जिसमें हमने कहा था कि यू नीड टू हैव अ विजन, कि आपका विजन होना चाहिए, फोकस होना चाहिए कि आपने क्या करना है, किस तरीके से करना है। देन हमने कहा था कि यू शुड चूज योर क्राफ्ट, कि आप क्या सर्विस प्रोवाइड करने वाले हैं। तो हमने बड़ी एग्जांपल देखी थी कि डिफरेंट लोग डिफरेंट तरह की सर्विसेज दे रहे होते हैं और उनको ऑर्डर्स भी मिल रहे होते हैं डिफरेंट फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स पर। आपने अपनी टारगेट मार्केट डिफाइन करनी होती है, आपने कुछ सेविंग्स रखनी होती है इफ़ यू आर मूविंग टूवर्ड्स फ्रीलांसिंग, आपने जो है ना खुद का एक ब्रांड क्रिएट करना होता है और उसका पोर्टफोलियो क्रिएट करना होता है। देन फर्दर आप अपनी प्राइसेस सेट करते हैं और क्लाइंट्स से अप्रोच करना, क्लाइंट्स को अप्रोच करना शुरू कर देते हैं। आज हम जो चीज़ देखेंगे वो बेसिकली है कि फ्रीलांसिंग की डिफरेंट कौन कौन सी फील्ड्स हैं, और हम उन सारी वेबसाइट्स को डिस्कस करेंगे जहां से आप फ्रीलांसिंग इजीली कर सकते हैं। ओके जी, डिफरेंट फील्ड्स इन फ्रीलांसिंग हम मल्टीपल टाइम्स ये डिस्कस कर चुके हैं कि फ्रीलांसिंग जो है वो कोई स्पेसिफिक जो है ना इंडस्ट्री बाउंड नहीं है, किसी स्पेसिफिक जो है आप फील्ड से बिलोंग करते हैं तो ही, ज़रूरी नहीं कि अगर आपको कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स हैं तो ही आप फ्रीलांसिंग कर सकते हैं, आप आर्टिस्ट हैं तो ही आप फ्रीलांसिंग कर सकते हैं। फ्रीलांसिंग की लिमिटेशंस जो है ना वो एज सच इतनी शॉर्ट बाउंड्रीज में नहीं है, इसकी बाउंड्रीज बहुत वास्ट होती हैं, और जो है आप जिस फील्ड से भी हो
अगर आपकी सर्विसेज की डिमांड है मार्केट में, फिजिकल वर्ल्ड में भी, तो फ्रीलांसिंग में भी कहीं ना कहीं आपको उसकी डिमांड मिल जाती। अच्छा, फील्ड से स्टार्ट अगर हम देखते हैं, सबसे पहले वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट की जो फील्ड है वो बड़ी पॉपुलर फील्ड है, जहाँ पे आप बेसिकली वेबसाइट्स में रहते हुए या सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस जिसको हम कहते हैं, आप डिफरेंट क्लाइंट्स के लिए वेबसाइट्स क्रिएट कर सकते हैं, उनके लिए कोई किसी की तरह की स्पेसिफिक कोडिंग्स कर सकते हैं, आप उनकी वेबसाइट के इश्यूज को सॉल्व कर सकते हैं। डिफरेंट क्लाइंट्स की डिफरेंट, सिर्फ ज़रूरी नहीं है वेबसाइट्स ही हो, कुछ एप्लीकेशंस भी होती हैं जो उन्होंने इंटरनेट के थ्रू ही उसको सेल कर रहे होते हैं। उन एप्लीकेशंस का जो पोर्टल होता है वो भी आप बना सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। सो इफ़ यू आर फ्रॉम द कंप्यूटर साइंस फील्ड, तो आपके लिए वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट की जो फील्ड है, दैट इज समवेयर जहाँ जहाँ पे आप अपना क्लाइंट, अपना कस्टमर ढूंढ सकते हैं इजीली। अच्छा जी, बेसिक टाइप्स ऑफ वेब एंड ऐप डेवलपमेंट क्या क्या होती है? कोई सॉफ्टवेयर होता है जो कि आपके डेस्कटॉप पे, हम कह देंगे जो कंप्यूटर में इंस्टॉल होता है, उसकी डेवलपमेंट कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम इस वक्त जूम यूज करें, तो जूम इटसेल्फ इज अ डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर जो आप अपने पास इंस्टॉल करते हैं अपने कंप्यूटर में और आप उसको यूज करते हैं। तो अगर आप, जरूरी नहीं है जूम जैसा ही आप जो है ना एक हाई नॉच सॉफ्टवेयर डेवलप करें, आप बेसिक से भी स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे आजकल मोबाइल एप्लीकेशन बड़ी पॉपुलर हो रही हैं जो कि आपके उधार रिलेटेड या गिव एंड टेक जो आप मार्केट में कर रहे होते हैं, जो आप कहीं रजिस्टर करते थे एंट्री, अब वो आप अपनी उन एप्लीकेशन में कर सकते हैं। इस तरह के सॉफ्टवेयर्स बड़े पॉपुलर चल रहे हैं, अकाउंटिंग रिलेटेड सॉफ्टवेयर्स हो गए, बेसिक कैलकुलेशंस रिलेटेड सॉफ्टवेयर्स हो गए, ये सब आप बना के आप इजीली इसको सेल कर सकते हैं फ्रीलांस मार्केट में। ई कॉमर्स डेवलपमेंट कर सकते हैं आप, डिफरेंट क्लाइंट्स हैं उनकी डिफरेंट नीड्स हैं रिलेटेड टू देयर प्रोडक्ट्स, वो इंटरनेट की मार्केट में आना चाह रहे हैं, तो आप उनको उनके हिसाब से एक ई कॉमर्स वेबसाइट जो है वो क्रिएट करके दे सकते हैं। गेम डेवलपमेंट में अगर आपका इंटरेस्ट है, आपको गेम डेवलपमेंट आता है, वो गेम मोबाइल ऐप मतलब मोबाइल गेम्स भी हो सकते हैं, वो आपके कंप्यूटर बेस्ड गेम भी हो सकते हैं। बहुत दफ़ा ऐसा भी होता है कि डिफरेंट ब्रांड्स जो होते हैं वो अपने अपने स्पेसिफिक गेम्स भी लॉन्च करते हैं। कोई मूवी आती है तो वो मूवी अपने साथ अपने गेम भी लॉन्च करती है। जैसे आपने अभी रिसेंटली देखा होगा, नेटफ्लिक्स ने भी इनफैक्ट गेमिंग जो है ना वो इनकॉर्पोरेट कर ली अपने साथ, और उसमें जो पॉपुलर जो गेम आप देख रहे हैं वो है आई थिंक एक टीवी शो से रिलेटेड है उसका, स्ट्रेंजर थिंग्स का। तो ये चीज़ें भी बड़ी पॉपुलर हैं कि अगर आपको गेम डेवलपमेंट आता है, आप या आपके चार दोस्त मिलकर आप लोग सब एक गेम डेवलपमेंट की टीम बनाते हैं, गेम डेवलपर्स हैं, तो आपकी भी एक बहुत बड़ी मार्केट फ्रीलांसिंग की दुनिया में वेट कर रही है। मोबाइल डेवलपमेंट, मोबाइल डेवलपमेंट का मतलब मोबाइल फोन में जितनी भी एप्लीकेशन होती आप उनकी डेवलपमेंट कर सकते हैं, डिफरेंट टाइप्स की, डिफरेंट तरह से आपकी हेल्प कर सकते हैं। प्रोडक्ट मैनेजमेंट, आप कोई भी उनका ऑनलाइन प्रोडक्ट है उसको आप बना सकते हैं, संभाल सकते हैं, चला सकते हैं। वो प्रोडक्ट अगेन कुछ भी हो सकता है जो कि आप कंप्यूटर्स में या मोबाइल फोन्स में आप उस प्रोडक्ट को यूज़ करते हो एज अ यूज़र। QA एंड टेस्टिंग की सर्विसेज आप दे सकते हैं। QA कहते हैं क्वालिटी एश्योरेंस को। तो उसमें होता यह है कि आप को एक मोबाइल एप्लीकेशन फॉर एग्जांपल दे दी जाती है जो कि अभी लाइव नहीं होती है, या आपको कोई वेबसाइट दिखा दी जाती है, या आपको कोई सॉफ्टवेयर दे दिया जाता है, और आपने क्या करना होता है कि उसको अच्छी तरह चेक करना होता है डिफरेंट एंगल से कि क्या ये मोबाइल एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर ये यूज़र के लिए ईजी टू यूज़ है, इसमें कोई बग्स तो नहीं है, इसमें कोई एरर्स तो नहीं आ रहे, इसमें कोई प्रॉब्लम्स तो नहीं होंगी, डिफरेंट तरह के उनके जो प्रोसीजर्स होते हैं QA टेस्टिंग वालों के। तो आप अगर वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं तो उसके लिए भी आप फ्रीलांसिंग मार्केट प्लेस पे डिफरेंट क्लाइंट्स देख सकते हैं। स्क्रिप्ट्स एंड यूटिलिटीज़ होती हैं, डिफरेंट स्क्रिप्ट्स
आपके कोड में इन्वॉल्व होती हैं, आप उनको फिक्स कर सकते हैं, आप उनको जो है ना बेटर कर सकते हैं यूजिंग योर स्किल्स फ्रॉम, और आपकी काम जो है वो मिल सकते हैं इन्हीं फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस से। वेब डेवलपमेंट जैसे हमने बात की कि हाँ वेबसाइट्स भी क्रिएट कर सकते हैं, वेबसाइट्स वेब डेवलपमेंट का काम बहुत बेसिक कंसिडर लोग करते हैं, पर ऐसा है नहीं, बहुत ही टेक्निकल और बहुत ही जो है ना इम्पॉर्टेंट फील्ड है ये ऑनलाइन के लिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है हर दफ़ा वेबसाइट जो है वो बेसिक पोर्टफोलियो वेबसाइट ही हो। ई कॉमर्स में अगर आप आ जाते हैं तो आपको बहुत ही टेक्निकल, बहुत ही एडवांस लेवल की वेबसाइट्स बनानी पड़ती हैं। इवन पोर्टफोलियो वेबसाइट्स में भी अगर कस्टमर कुछ ऐसी चीज़ आपसे डिमांड कर देता है जो बड़ी टेक्निकल हो, बड़ी मुश्किल हो, तो उसको भी करना पॉसिबल, मतलब उसको पॉसिबल बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। सो यू नीड टू हैव वेरी नाइस सेट ऑफ स्किल्स, और आप अगेन जैसे मैंने बात की कि आप पूरी दुनिया से कम्पीट कर रहे हैं, सो यू नीड टू मेक श्योर दैट यू प्रोवाइड द बेस्ट सर्विस इन द बेस्ट प्राइसेस। वेब एंड मोबाइल डिज़ाइन, अच्छा इसमें एक और सर्विस आ जाती है जिसमें आप यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन करते हैं। आप जैसे ही कोई वेबसाइट खोलते हैं तो जो पूरा आपको लेआउट फ्रंट पे नज़र आ रहा होता है, जो बटन्स होते हैं, जो हेडर इमेजेस होते हैं, जो पेजेस कैसे चल रहे हैं, स्क्रॉल कैसा हो रहा है, ये सारी चीज़ें यू आई डिज़ाइन में आती हैं। इसी तरह मोबाइल एप्लीकेशन का लोगो कैसा होगा, जब वो खुलेगी तो उसके पूरा लेआउट दिखने में कैसा लगेगा, ये सारा डिज़ाइन का जितना सेगमेंट है वो वेब एंड मोबाइल डिज़ाइन पे आ जाता है। तो अगर आपकी ग्राफिक डिज़ाइनिंग स्किल्स अच्छी हैं विद द नॉलेज ऑफ वेबसाइट डेवलपमेंट, तो आप उन दोनों को मिक्स करके बहुत अच्छे जो है ना वेब एंड मोबाइल डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। एंड अदर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है कि अगर किसी क्लाइंट की कोई स्पेसिफिक नीड्स है तो आप उसको उस हिसाब से सॉफ्टवेयर बना के दे सकते हैं। ठीक है, दूसरी इंडस्ट्री की अगर हम बात करें फ्रीलांसिंग की दुनिया में, तो वो क्रिएटिविटी और डिज़ाइन की दुनिया, जहाँ पे यू कैन प्रोवाइड क्रिएटिव सर्विसेज, जिनको हम अभी डिस्कस करते हैं। ओके, क्रिएटिविटी इज़ अ क्वालिटी दैट इज़ हाईली वैल्यूड बट नॉट ऑलवेज वेल अंडरस्टूड। दोज हु हैव स्टडीड एंड रिटन अबाउट इट स्ट्रेस द इम्पॉर्टेंस ऑफ अ काइंड ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ माइंड। स्टडीज हैव शोन दैट क्रिएटिव इंडिविजुअल्स आर मोर स्पॉन्टेनियस, एक्सप्रेसिव एंड लेस कंट्रोल्ड और इनहिबिटेड। They also tend to trust their own judgment and ideas. They are not afraid of trying something new. तो यहाँ पर हमने देखा कि क्रिएटिव और डिज़ाइन की जो फील्ड होती है उसके उनके जो बेसिकली आर्टिस्ट होते हैं या जो क्रिएटिव आप कह लें कि जो फ्रीलांसर्स होते हैं जो क्रिएटिव इंडस्ट्री में सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, वो थोड़े मेंटली भी थोड़े जो है ना क्रिएटिव माइंड रखते हैं, और जिसकी वजह से उनकी कुछ आदतें हैं जो यहाँ पर डिस्कस की हैं कि दे हैव देयर ओन जजमेंट। वो कोशिश करते हैं कि हम डायरेक्ट वो चीज़ बनाएं जो क्लाइंट को पसंद आ जाए। अच्छा, क्रिएटिव एंड डिज़ाइन फील्ड में क्या क्या फील्ड्स आ जाती हैं, उसमें एनिमेशन आ जाती है जो हम अक्सर देखते हैं, 2D 3D एनिमेशंस, ब्रांड्स से रिलेटेड हम टीवी एड्स में भी देखते हैं, हम सोशल मीडिया पे भी देख रहे होते हैं, डिफरेंट आर्टवर्क्स में भी देख रहे होते हैं कि जिप्स वगैरह हम देख रहे होते हैं, वो सब एनिमेशन में ही आते हैं। ऑडियो प्रोडक्शन की सर्विसेज आप दे सकते हैं, किसी क्लाइंट ने फॉर एग्जाम्पल कोई जिंगल रिकॉर्ड किया है, कोई गाना रिकॉर्ड किया है, आप उसमें अगर आपको ऑडियो प्रोडक्शन टूल्स हैं उन पर आपको कमांड हासिल है, तो आप उसके ऑडियो को फिक्स कर सकते हैं, आप उसको इन्हेंस कर सकते हैं, आप उसको हेल्प आउट कर सकते हैं, उसको एक प्रोफेशनल लुक देने के लिए। ग्राफिक डिज़ाइनिंग की सर्विसेज, जैसे हमने बताया कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फील्ड इन डिजिटल वर्ल्ड, तो आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, जहाँ पे आप क्लाइंट को उसकी नीड के हिसाब से, अगर वो प्रोडक्ट डिज़ाइन करवाते हैं तो आप प्रोडक्ट डिज़ाइन करके देते हैं, अगर वो आपसे बुक टाइटल कवर्स डिज़ाइन करता है वो डिज़ाइन करके देते हैं, आप उसका सोशल मीडिया डिज़ाइन करके देते हैं, वेबसाइट के हेडर्स एंड फुटर्स वगैरह डिज़ाइन करके देते हैं, तो डिज़ाइन रिलेटेड जितना भी काम है वो आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग की इस फील्ड के अंदर करते हैं। इलस्ट्रेशन आप बना के दे सकते हैं, इलस्ट्रेशन थोड़ी डिफरेंट होती हैं ग्राफिक डिज़ाइन से, उसमें बेसिकली आप
कोई ना कुछ जो है ना अपने हाथ से टेक्निकली ड्रॉ करते हैं, वो कोई कैरेक्टर भी हो सकता है, वो कोई एलिमेंट भी हो सकता है, वो कोई चीज़ भी हो सकती है, लेकिन वो हैंड ड्रॉन होती है मोर और लेस। ग्राफिक डिजाइनिंग की तरह वो मैनिपुलेट नहीं हुई होती। लोगो डिजाइनिंग सर्विसेज आप दे सकते हैं, फोटोग्राफी की सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोई क्लाइंट है, वो आपको मिलता है और वो कहते हैं कि जी मुझे हम कह सकते हैं कि जी मैं वो किसी लेट से फील्ड से रिलेटेड है, जहाँ वो कहते हैं कि मुझे डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रीज की पिक्चर चाहिए, तो आप ये कह सकते हैं कि ठीक है जी मैं अपने पास मेरे इलाके में मेरे सराउंडिंग में जो जो ट्रीज मुझे मिलते हैं मैं उनकी पिक्चर आपको लेके भेज देता हूँ। या वो कोई और सर्विस आपको दे देता है कि जी मुझे पाकिस्तान का हेरिटेज देखते हैं, तो आप उसकी फोटोग्राफी करके उसको दे सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप बाउंड्री बाउंड तो हो जाएंगे इसमें फोटोग्राफी की सर्विसेज में। अगर फोटोग्राफी के बाद उसकी एडिटिंग आती है तो वो दोबारा ग्राफिक डिजाइनिंग के उसमें चला जाएगा। मेन फोटोग्राफी का काम जो होता है वो कंपैरेटिवली कम आता है, लेकिन वो अगर आएगा तो वो इसी तरीके से आएगा कि जहाँ पे आप इजीली वो टास्क जो है ना वो फुलफिल कर सकें। प्रेजेंटेशंस आप बना के दे सकते हैं क्लाइंट को, जिस तरह की एक प्रेजेंटेशन ये हम देखते हैं अपनी क्लासेस में। इसी तरह अक्सर क्लाइंट्स को भी रिक्वायरमेंट होती है अपने ऑफिस वर्क के लिए, अपने पर्सनल वर्क के लिए, कि वो इस तरह की प्रेजेंटेशंस बना सकें। तो आप अपने एंड पे डिज़ाइन और कॉन्टेंट का दोनों का मिक्सचर यूज़ करते हुए उनको प्रेजेंटेशंस बना के दे सकते हैं। वीडियो प्रोडक्शन दे सकते हैं आप, क्लाइंट आपको एक शूट हुई भी या एक स्क्रिप्ट प्रोवाइड करते हैं और वो आपसे कहते हैं कि जी इस वीडियो इसकी एक वीडियो प्रोड्यूस कर दें, तो वीडियो एडिटिंग टूल्स की मदद से आप उसकी वीडियो को इन्हेंस कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, या उसको स्क्रैच से स्लाइड शो के फॉर्म में या एनिमेशन यूज़ करते हुए आप उसको एक वीडियो प्रोड्यूस करके दे सकते हैं। वॉइस टैलेंट आप उसको प्रोवाइड कर सकते हैं, इफ़ यू बिलीव दैट यू हैव अ वॉइस दैट यू कैन सेल। तो इसमें भी डिफरेंट तरह की जो है ना जॉब्स आती हैं। फॉर एग्जांपल एक क्लाइंट कहता है जी मेरे पास ये बुक है, आपने क्या करना है, आपने इस पूरी बुक को इंगेजिंग और एंटरटेनिंग वे में इसको नरेट करना है और उसकी रिकॉर्डिंग करके वो आपने मुझे भेजनी है, तो वो उसको एज अ ऑडियो बुक सेल करेगा। तो सिंस आपकी वॉइस यूज हो रही होगी एक तरह से, आप जो है ना बहुत एक मेजर काम कर रहे होंगे क्लाइंट के लिए, तो ऑब्वियसली वो काम मिलेगा भी मुश्किल से, बिकॉज वो पहले आपके वॉइस सैंपल्स चेक करेगा, देखेगा कि इफ यू सूट हिज टारगेट मार्केट और नॉट, एंड देन उसके बाद वो आपको वो काम देगा। तो ऑब्वियसली इट्स गोना बी अ बिग लॉन्ग थिंग टू डू, इसमें टाइम भी लगेगा और इसके बजट्स भी जो होंगे ना वो अच्छे होंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क आप दे सकते हैं, ठीक है, जिसमें बेसिकली आपके एजुकेशन रिलेटेड टास्क आ जाते हैं, आपकी डेटा एंट्री स्किल्स यूज हो जाती हैं इसमें, इसमें आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स काम आ जाती हैं कि किस तरह आप अपने क्लाइंट के लिए, अपने टारगेट मार्केट के लिए आप बेसिक एडमिन वर्क भी किस तरह से कर सकते हैं। To start, you'll need a good standard of general education and subjects like maths and English. You'll also need good telephone and keyboard skills together with the ability to use common office computer programs. So, administrative task mein mainly client jo hai wo aapse ye expect karta hai ki aapke paas basic cheeze ho, aapke paas ek laptop ho, mobile phone ho, maybe aap client se communicate kar sakte ho easily, and uske sath sath jo aapki बेसिक सॉफ्टवेयर स्किल्स हैं, पावर पॉइंट, वर्ड एमएस वर्ड वगैरह, ये चीज़ें आप इजीली यूज कर सकते हैं। एक मिनट, आवाज किस किस को नहीं आ रही है? ओके, एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क की अगर बात करें तो इसमें एक डेटा एंट्री बहुत बड़ी फील्ड है, जहां पे हमने बार बार डिस्कस किया कि क्लाइंट जो है वो अपना कोई भी डेटा जो रिटन फॉर्म में हो सकता है, ऑडियो फॉर्म में हो सकता है, वीडियो फॉर्म में हो सकता है, वो आपको देगा और उसमें से कुछ डेटा पिक करके आपको कहेगा कि आपने ये एंटर करके मुझे सेपरेट फाइल में मुझे आपने
सिर्फ इसका डेटा बना के देना है। पर्सनल एंड वर्चुअल असिस्टेंट आप बन सकते हैं। पर्सनल असिस्टेंट या वर्चुअल असिस्टेंट में का जो की जो जॉब होती है उसमें काम क्या होता है कि क्लाइंट जो है वो ऑब्वियसली उसके पास काम होता है, उसके पास बर्डन होता है, तो वो अपना कोई बर्डन आपके हैंड ओवर कर देता है। फॉर एग्जांपल जी, आपका जो क्लाइंट है वो एक स्कूल टीचर है और उसको करना ये है कि जी उसने सारे बच्चों का जो है ना लेट से डेटा एंटर करना है, या उसने कुछ अपनी क्लासेस जो हैं वो सॉर्ट करनी है कि वो किस किस टाइम पे अपनी क्लासेस ले सकता है, या फिर वो स्कूल में भी इस तरह की प्रेजेंटेशंस बना के बच्चों को पढ़ाता है, तो वो चाहेगा कि इसका मैक्सिमम जितना भी वो काम है जहाँ पे उसकी प्रेजेंस ज़रूरी नहीं है वो काम वो आपसे करवा लें। फॉर एग्जांपल आप उसके लिए क्लासेस स्लॉट्स बुक कर सकते हैं, आप उसके लिए ये प्रेजेंटेशंस बना सकते हैं, आप उसको आप बेसिकली उसको हेल्प कर सकते हैं उसको उसका करियर स्मूथली रन करने में। आप उसको इनफैक्ट अलार्म भी बन सकते हैं आप उसके कि जी मैं आपको इतने बजे जो है ना फॉर एग्जांपल उठा भी दूंगा यहाँ से फ़ोन करके। देन इसमें और भी डिफरेंट टास्क आ जाते हैं। कुछ क्लाइंट्स होते हैं वो चाहते हैं कि जी मेरा जो है ना जितना भी ऐसा काम है, मेरा सोशल मीडिया भी आप हैंडल कर लें, मेरा जो है ना मैं डॉक्टर हूँ तो मेरे अपॉइंटमेंट्स की बड़ी कॉल्स एंड मैसेजेस आते हैं, वो कॉल्स एंड मैसेजेस मैं आपको राउट करता हूँ, आप उसको सुन के उनका अपॉइंटमेंट बुक कर दें मेरे साथ। तो इस तरह के बहुत सारे काम हैं जो ये पर्सनल वर्चुअल असिस्टेंट बन के आप कर सकते हैं अपने क्लाइंट्स के लिए। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, अगेन वही पॉइंट आया है कि जी डिफरेंट प्रोजेक्ट्स भी चल रहे होते हैं डिफरेंट तरह के भी, जो हम किसी स्पेसिफिक कैटेगरी में लाए नहीं कर सकते, लेकिन किसी भी किस्म का काम हो फर्स्टली आपने जो है ना खुद को प्रिपेयर भी करना है कि कुछ भी काम हो सकता है, और ऑब्वियसली क्योंकि आप पहले काम देख के ही उसको प्रपोज करेंगे सो आपको आइडिया होगा कि ये काम किस तरीके का है। अब फॉर एग्जाम्पल एक काम आता है कि जी हम लोग एक स्टार्टअप एप्लीकेशन बना रहे हैं और उस एप्लीकेशन के लिए हमें सर्टन काम करने हैं जिसमें इंटरनेट रिसर्च जो है ना वो इन्वॉल्व है, और उसकी बेस पे आपने कुछ डेटा कलेक्ट करके हमें देना है। तो आपको जो हमारा लास्ट पॉइंट है वेब रिसर्च भी आनी चाहिए और आपको डेटा एंट्री भी आनी चाहिए, तो आप उस प्रोजेक्ट में उनकी हेल्प कर सकते हैं। ट्रांसक्रिप्शंस आप लिख के दे सकते हैं। ट्रांसक्रिप्शंस मैंने आपको बताया था कि डिफरेंट जो है ना फील्ड्स में लोग अपनी ऑडियो ट्रांसक्रिप्शंस रिकॉर्ड कर देते हैं और वो आपको भेज देते हैं कि जी आपने इसको सुन के इसको रिटन फॉर्म में भेजना है। नेक्स्ट कैटेगरी आपकी आती है आईटी नेटवर्क इंजीनियर की। एन आईटी नेटवर्क इंजीनियर डिजाइन्स द कंप्यूटर नेटवर्क्स दैट ऑर्गेनाइजेशंस रिलाई ऑन टू एक्सेस, शेयर एंड स्टोर इंफॉर्मेशन। Network engineers implement and maintain local area networks, wide area networks, the corporate intranet and internet connections, and the virtual private network VPN. अच्छा, IT network में थोड़ा जो है ना काम technical हो जाता है क्योंकि यहाँ आपकी physical presence की भी demand हो सकती है, या ये चीज़ हो सकती है कि आपको वहाँ पर एटलीस्ट अपना जो है ना एक client के end से एक ऐसा बंदा चाहिए होगा जो आपकी instructions को समझ सके और उन पर जो है ना स्मूथली अमल कर सके, क्योंकि ये नेटवर्किंग का काम होता है, इसमें बड़ी जो है ना इस तरह की वायर्स, राउटर्स और ये सब चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, तो वहाँ पे क्लाइंट एंड पे किसी को होना चाहिए जो इन चीज़ों को समझता हो, ताकि जब आप उसको कंसल्टेंसी दे रहे हो तो वो उसको समझ के एज सून एज पॉसिबल उसको फिक्स कर सके। अच्छा, आईटी नेटवर्क इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो फ्रीलांसिंग जॉब्स होती हैं उनमें मेनली डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेशन की जॉब होती है, जिसमें आप क्लाइंट का जो जितना डेटा है उसको एक सर्टन मे बी क्लाउड पे या उसके कंप्यूटर पे स्टोर करते हैं, उसके प्रॉपर प्रोसीजर बनाते हैं कि जितना भी डेटा इनपुट आ रहा है वो किस तरह से स्टोर होगा इनके सर्वर्स में। ईआरपी या सीआरएम सॉफ्टवेयर्स आप जो है ना इनके मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। ईआरपी सॉफ्टवेयर या सीआरएम सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं जी, एंटरप्राइज सॉफ्टवेयर्स होते हैं ये बेसिकली, कि अगर क्लाइंट की पूरी एक एंटरप्राइज एक बड़ी सी कंपनी है जिसमें मल्टीपल डिपार्टमेंट्स हैं, तो उन सबको मैनेज करने के लिए जो सॉफ्टवेयर चाहिए होगा उस सॉफ्टवेयर को समझने के लिए भी, समझाने के लिए भी कोई बंदा चाहिए होता है।
सेम फॉर CRM सॉफ्टवेयर्स। तो इन दोनों सॉफ्टवेयर्स की डेवलपमेंट का काम करेंगे हमारे वेब डेवलपर्स या सॉफ्टवेयर डेवलपर्स जो हमने नीचे डिस्कस किए, और उनको चलाना कैसे है, उनको मेंटेन कैसे करना है, उनके अंदर डेटा किस तरह से फीड करना है, उनके स्मूथली ऑपरेशंस किस तरह से रन करने हैं, वो हमारा IT नेटवर्क इंजीनियर उसको देखता है। इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी आप प्रोवाइड कर सकते हैं, नेटवर्क एंड सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर बन सकते हैं, IT एंड नेटवर्किंग रिलेटेड आप इसमें काम कर सकते हैं। अच्छा जी, इसमें एक और चीज़ आप जो कर सकते हैं जिसमें हमारा भी मेन मोस्ट फोकस हमारा यही है कि यू कैन प्रमोट योरसेल्फ एज अ राइट। मैनी लुक एट फ्रीलांसिंग एज अ हिट और मिस करियर, सम इवन डोंट बिलीव दैट राइटर्स कैन मेक अ सब्सटेंशियल इनकम फ्रीलांसिंग फ्रॉम देयर बैकयार्ड, बट द अराइवल ऑफ द इंटरनेट चेंज्ड एवरीथिंग। देयर आर नाउ प्लेंटी ऑफ वैकेंसीज ऑनलाइन एंड द राइटिंग इंडस्ट्री हैज पिक्ड अप ट्रेमेंडसली। तो जी, जितने राइटर्स परेशान हैं कि जी एक तो उन्हें ये लगता है कि शायद फ्रीलांसिंग जो है हिट और मिस है, कि काम चल गया तो चल गया, नहीं तो जी फेल भी हो जाते हैं। तो वो फेल आप तभी होते हैं जब आप क्विट कर देते हैं। इफ़ यू आर कंसिस्टेंट तो आपको सूनर और लेटर सक्सेस मिलती है। बाकी हम सर्च करके देख चुके हैं कि कितने काम हैं, कितनी डिमांड है मार्केट में, और कितने जो है ना सर्विस प्रोवाइडर्स भी हैं। So what you need to do is ki you can actually submit or you can actually do content related or writing related work being a freelancer. अच्छा जी, writer बन के writing की field join करके आप क्या क्या चीज़ें किस किस field की services provide कर सकती हैं जी? आप academic writing and research कर सकती हैं, जो कि अगेन मैं कहता हूँ कि इफ़ इट्स ऑन द एथिकल लेवल आप कर सकते हैं। अगर वो कोई आपसे अनएथिकल काम करवा रहा है जिसमें आपका दिल नहीं मान रहा है, तो यू डोंट नेसेसरीली हैव टू डू इट। आर्टिकल्स एंड ब्लॉग राइटिंग हम मल्टीपल टाइम डिस्कस कर चुके हैं कि आप डिफरेंट क्लाइंट्स के लिए आर्टिकल्स और ब्लॉग लिख सकते हैं। कॉपी राइटिंग कर सकते हैं आप, मतलब किसी क्लाइंट के किसी ब्रांड या प्रोडक्ट के लिए या सर्विस के लिए आप क्रिएटिव राइटिंग कर सकते हैं, वन लाइनर्स या थ्री लाइनर्स जो कि उसके बिजनेस को easily define कर सकें। कॉपी राइटिंग में थोड़ा जो है ना मार्केटिंग भी बहुत हद तक इन्वॉल्व हो जाती है, ब्रांडिंग भी बहुत हद तक इन्वॉल्व हो जाती है, जिसमें आपने कोशिश करनी होती है कि आपका जो पर्पज़ है ना ब्रांड की रिकॉल वैल्यू जनरेट करने का, ब्रांड का इमेज बिल्ड करने का, वो सारा सर्व हो जाए। क्रिएटिव राइटिंग कर सकते हैं आप, जिसमें जो होती नॉर्मल कॉन्टेंट राइटिंग की तरह ही है, लेकिन उसमें कुछ आप ऐसे एलिमेंट्स यूज़ करते हैं जिसकी वजह से वो थोड़ा जो है ना नॉर्मल से हट के एक क्रिएटिव राइटिंग हो जाती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं कि जितनी भी ट्रेंड्स को फॉलो करते हुए राइटिंग हो रही होती है वो क्रिएटिव राइटिंग के ज़ुमरे में आती है। जितनी ये मीम्स भी इनफैक्ट बन रही होती है ना, ये भी क्रिएटिव राइटिंग की फॉर्मेट में आती है कि आप राइट कर रहे हैं लेकिन साथ में आप कुछ ना कुछ उसमें जोक की शक्ल में, कोई पहेली की शक्ल में, कोई इंटरेक्टिव बात ऐसी उसमें आप सबलिमिनली या आप उसमें फॉर्मली जो है ना इंटेंशनली इनपुट करते हैं, जिससे वो मज़ीद अट्रैक्टिव हो जाता है कंटेंट। एडिटिंग एंड प्रूफ रीडिंग कर सकते हैं आप, आपके पास आपको क्लाइंट अपनी एक बुक देता है, आपको क्लाइंट अपना एक आर्टिकल देता है और आपको कहता है कि जी इसको पढ़ के बता दें कि मैंने सही लिखी है इंग्लिश में, नहीं लिखी है, मेरी ग्रामेटिकल एरर्स तो नहीं है, स्पेलिंग एरर्स तो नहीं है, मैं जो पर्पज़ इसमें सर्व करना चाह रहा हूँ क्या वो ईजिली यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आप क्लाइंट को दे सकते हैं, उसमें आप एडिट कर सकते हैं उसके उसी आर्टिकल को या बुक को, और उसको मैंशन करके दे सकते हैं कि जी ये करेक्शन आप कर लें। ठीक है, इसके बाद हमारी एक सर्विस आती है जी ग्रांट राइटिंग की। ठीक है, ग्रांट राइटिंग में बेसिकली होता ये है कि क्लाइंट्स के जो है ना वो कुछ इस तरह के उनके ग्रांट्स मिलते हैं, उन जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं ना बेसिकली, तो उनको कुछ एप्लीकेशंस सबमिट करानी होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से अगर हम USAID का ग्रांट लेना चाहते हैं तो हम यहाँ से उनका पूरा एक प्रपोजल बना के भेजते हैं कि जी हम लेट सपोज कराची में कोई एक स्पोर्ट्स को हम प्रमोट करना चाह रहे हैं, तो आप यहाँ से पूरा वो
प्रपोजल विद ग्रांट बना के उनको भेजते हैं, वो उसको स्टडी करते हैं, देखते हैं कि जी अच्छा कितना बजट रिक्वायर्ड है, क्या प्लान है आपका, एंड देन उसकी बेस पे वो आपको फंड करते हैं, इस तरह की चीज़ें करते हैं। तो ये इस तरह के भी जो काम है वो आप इनको वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। रेज्यूमे एंड कवर लेटर आप बना के दे सकते हैं, टेक्निकल राइटिंग कर सकते हैं आप, और वेब कॉन्टेंट भी लिख सकते हैं। और आप क्या कर सकते हैं जी, आप सेल्स एंड मार्केटिंग कंसल्टेंट बन सकते हैं। अ फ्रीलांस मार्केटिंग कंसल्टेंट जॉब इज नॉट अ टिपिकल मार्केटिंग जॉब, बट इज वन वेयर द कैंडिडेट इज नॉट टाइड अप टू एनी कंपनी और एम्प्लॉयर। फ्रीलांसर्स प्रोवाइड मार्केटिंग कंसल्टेंसी ऑन एन इंडिपेंडेंट बेसिस एंड वर्क फॉर क्लाइंट्स हु दे सर्च ऑन देयर ओन। अच्छा, सेल्स एंड मार्केटिंग कंसल्टेंट का काम थोड़ा बहुत इस तरह का काम है जो कि मैं भी प्रोवाइड करता हूँ। इसमें होता क्या है कि हम क्लाइंट से बात करते हैं, पहले तो हम क्लाइंट के इश्यूज को आइडेंटिफाई करते हैं कि उसको क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। अगर उसको फॉर एग्जांपल जी ऑनलाइन ब्रांड है और सेल्स नहीं आ रही है, तो हम उसको उसकी सेल्स स्ट्रेटजी बना के दे सकते हैं कि किस तरह वो अपनी सेल्स को इंक्रीज कर सकता है। अगर उसके ब्रांडिंग के इश्यूज हैं तो हम उसको जो है ना कुछ कंपेटिटिव एनालिसिस करके, मार्केट की प्रैक्टिस देख के, कुछ उसको फ्यूचर का विजन दिखा के उसको बता सकते हैं कि जी आप कहाँ पे मिस्टेक्स कर रहे हैं या कहाँ पे अभी आप लैक कर रहे हैं, और क्या करके आप इसको जो है ना फिक्स कर सकते हैं आप अपने ब्रांड को और अपने बिजनेस को। तो उस तरह की जो कंसल्टेंसी होती है वो भी आप ऑनलाइन प्रोवाइड कर सकते हैं इफ़ यू हैव द एक्सपीरियंस। मार्केटिंग इज क्रूशियल टू एवरी बिजनेस। अच्छा जी, एंड हेंस देयर इज अ वाइड डिमांड फॉर फ्रीलांस मार्केटिंग कंसल्टेंट्स, बट ड्यू टू लार्ज डिमांड एंड अवेलेबिलिटी ऑफ मेनी कैंडिडेट्स इन दिस फील्ड इट माइट बिकम चैलेंजिंग टू बिकम सक्सेसफुल और बिल्ड अ ब्रांड ऑफ योर ओन। अच्छा जी, मार्केटिंग की हमने बात की कि मार्केटिंग जो है ना ऑब्वियसली एक बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है किसी भी बिजनेस के लिए, और इसकी डिमांड भी बहुत है और इसकी सप्लाई भी हमें बहुत मिलती है। सो इस वजह से ये एक बड़ी कंपेटिटिव मार्केट है। इफ यू आर जंपिंग इनटू इट, सो यू नीड टू बी मेंटली प्रिपेयर्ड। सेल्स एंड मार्केटिंग कंसल्टेंट बन के आप क्या क्या सर्विसेज ऑफर कर सकते हैं अपने क्लाइंट्स को। आप डिस्प्ले एडवर्टाइजिंग उनको सेल कर सकते हैं। डिस्प्ले एडवर्टाइजिंग में क्या होता है कि जी जितने भी एड्स आप बना देखते हैं यूट्यूब के बीच में आ रहे होते हैं, फेसबुक पे चल रहे होते हैं, गूगल की डिफरेंट वेबसाइट्स पे चल रही होती हैं, वो सब डिस्प्ले एड्स की कैटेगरी में आते हैं। तो आप क्लाइंट के लिए वो एड्स क्रिएट भी कर सकते हैं या उसको बता सकते हैं कि जी इस तरह के एड्स बनाओ और चलाओ। ईमेल एंड मार्केटिंग ऑटोमेशन कर सकते हैं। आप क्लाइंट को ये सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं कि जी जितने लोग आपकी वेबसाइट पर आएंगे उनके लिए मैं एक ये पॉपअप लगा रहा हूँ या एक सेक्शन लगा रहा हूँ कि यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस देंगे तो आपको कुछ डिस्काउंट वगैरह मिलेगा। वो ईमेल भेजेंगे, वो ईमेल्स आपके डेटाबेस में स्टोर होती हैं, आप उस डेटा को बाद में ईमेल ऑटोमेशन के थ्रू आप उसको अपनी नई ऑफर्स वगैरह ईमेल कर सकते हैं, जिससे आपका जो कस्टमर जो ऑलरेडी आपको जानता है आपकी वेबसाइट पर आ चुका है उसकी रिकॉल जनरेट हो जाती है, उसको याद आ जाता है कि जी मैंने इस पर्टिकुलर ब्रांड से शॉपिंग की थी या मैंने इंटरेस्ट शो किया था और अब इनके पास ये ऑफर आई, तो हो सकते हैं चांसेस बढ़ जाते हैं कि जी वो दोबारा आए आपकी वेबसाइट। सेम जरूरी है ई कॉमर्स नहीं हो, आप सर्विसेज सेल कर रहे हो तो आपकी सर्विसेज पे भी आप रिमाइंडर दे सकते हैं। आप कुछ नहीं कर रहे, आप जस्ट एक ब्लॉग हैं तो आप अपने न्यू ब्लॉग की जो एंट्रीज हैं, जो नया ब्लॉग पब्लिश हुआ उसका थोड़ा सा टीजर आप अपने यूजर को ईमेल कर सकते हैं। लीड जनरेशन आप करके दे सकते हैं क्लाइंट को। फॉर एग्जाम्पल आपका क्लाइंट जो है वो रियल इस्टेट इंडस्ट्री में है या वो एक किसी ऐसे बिजनेस में जहाँ पे उसको कुछ इंटरेस्टेड लोगों की एक डेटा चाहिए जो उसके ब्रांड या प्रोडक्ट या सर्विसेज में इंटरेस्टेड हो, तो उसके लिए लीड जनरेशन की कैंपेन्स बनती हैं ऑनलाइन एड्स के थ्रू। आप वो बना के उसको लीड्स ला के दे सकते हैं। आप उसके लिए मार्केट एंड कस्टमर रिसर्च करके दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक क्लाइंट कहता है कि जी मैं एक नया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहा हूँ, आप मुझे बताएं इस प्रोडक्ट की क्या डिमांड है और मैं आइडियली इसको किस मार्केट से स्टार्ट करूं। तो आप कहते हैं लेट्स से उसने जी प्रोडक्ट स्टार्ट किए हैं लेदर ग्लव्स, तो आप देखेंगे जी लेदर ग्लव्स कहाँ कहाँ ज़्यादा यूज़ होते हैं। आप उसको बताएंगे कि जी सिंस ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि सर्दी वाले इलाकों में, ठंडे इलाकों में यूज़ होता है, सो आप इसको लेट्स से UK या कैनेडा की मार्केट से स्टार्ट कर सकते हैं जहाँ पर थ्रू आउट द ईयर मौसम ठंडा रहता है। बजाय इसके कि आप उसको बोलें कि नहीं जी आप एक काम करें आप सऊदी अरब से स्टार्ट करें, तो वहाँ पे आपको ऑब्वियसली पता चलेगा कि उसकी डिमांड थ्रू आउट द ईयर इतनी नहीं होगी
इट्स नॉट अ गुड डिसीजन. सो इस तरह की जो आप मार्केट एंड कस्टमर रिसर्च करके आप रिपोर्ट देते हैं क्लाइंट को, तो उससे उसको अपनी डिसीजन मेकिंग में आसानी हो जाती है, और आप उसके में प्रॉपर जो है ना आपके पास स्टैट्स एंड फिगर्स होते हैं, जिसकी वजह से आप अपने क्लेम्स को बैक भी कर सकते हैं. मार्केटिंग स्ट्रेटजी आप उसको बना के दे सकते हैं पूरे साल की, कुछ महीनों की, ATL, BTL, डिजिटल सब चीज़ें, कि जी आपने अपने ब्रांड लॉन्च किए हैं या आप अपनी सर्विस लॉन्च करें, तो आप इसको किस तरह से जो है ना मार्केट कर सकते हैं अपनी टारगेट ऑडियंस के बीच में. पब्लिक रिलेशंस की सर्विसेज आप दे सकते हैं, आप SEO प्रोवाइड कर सकते हैं, आप सोशल मीडिया मार्केटिंग या सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं. इन सर्विसेज को भी आगे चल के हम डिटेल में देखेंगे. मेनली पब्लिक रिलेशंस में क्या है जी, कि आपका क्लाइंट है वो कोई लेट्स से सेलिब्रिटी है या इवन ब्रांड भी है, तो उसकी एक PR जनरेट करनी है आप. डिजिटल में अगर हम रहते हैं तो उसको हम EPR बोल देते हैं, अगर फिजिकल वर्ल्ड में आते हैं तो उसको PR बोलते हैं, जिसमें क्या करना है कि आपने उसका फेस वैल्यू जो है ना वो बचानी भी है और उसको बढ़ाना भी है. कि जैसे जी अभी कोई भी एक क्लेम आ गया, फेसबुक ने मेटा अपना नाम रखा और एक कंपनी आ गई कि जी मेटा तो हमारा नाम ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, $20 million दे दो तो हम अपने नाम बेचेंगे. तो कहीं ना कहीं यहाँ पे PR इन्वॉल्व हो सकती है, कि अगर बहुत सारे ब्रांड्स पुश करें उस कंपनी को कि नहीं जी 20 million बहुत ज़्यादा है, कम कर दो, देखें जी फेसबुक कितना अच्छा है, कितनी अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड करें, ब्ला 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 ब्ला, कुछ न्यूज़ में ये चीज़ें आ जाएँ ऑल दोस, तो उससे क्या होगा कि शायद उस पर्टिकुलर बिजनेस पे थोड़ा प्रेशर आ जाए, वो बोल दे कि अच्छा चले 20 नहीं, यहाँ चलो 15 दे देना, 10 दे देना. या फिर कभी कभी ऐसा भी होता है कि कुछ ब्रांड्स से बहुत बड़ी बड़ी गलतियां भी हो जाती हैं, तो उसको कवर अप करने के लिए भी PR की सर्विसेज बड़ी यूज होती हैं. SEO हम डिस्कस कर चुके हैं, या आपको अगर थोड़ा बहुत आइडिया हो तो ये होती है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, जहाँ पे हम कोशिश करते हैं कि हमारा कॉन्टेंट, हमारा ब्रांड, हमारा प्रोडक्ट, हमारी सर्विस गूगल के सर्च इंजन पे उसकी रैंकिंग बढ़ती रहे और इवेंचुअली वो गूगल के फर्स्ट पेज पर किसी तरह आ जाए और फर्स्ट पेज पे भी वो एक कंपटीशन में टॉप रैंकिंग की तरफ जाए. सोशल मीडिया मार्केटिंग, एज द नेम इंडिकेट्स, सोशल मीडिया चैनल्स के थ्रू आपने मार्केटिंग कर सकते हैं आप अपने ब्रांड या सर्विसेज की. सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन क्या चीज़ होती है जी, ऑप्टिमाइजेशन में सिंपल आप क्या करते हैं कि मार्केटिंग के साथ साथ आप उसको थोड़ा जो है ना शेप अप भी करते हैं कि वो आपके लिए आपकी SEO को बेहतर करके दे. मींस अगर आप एक सोशल मीडिया के पेज पे डेली बेसिस पे या एवरी अल्टरनेट डे कोई कंटेंट पब्लिश कर रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं सोशल मीडिया ऑप्टिमाइज कर रहा है उस कंटेंट को फॉर SEO, ताकि जब आप कोई भी गूगल पे सर्च करें उस पर्टिकुलर कीवर्ड या उस पर्टिकुलर ब्रांड के बारे में, तो आपने अक्सर देखा होगा कि वेबसाइट से भी पहले उसका फेसबुक पेज शो हो जाता है. दैट मीन्स कि उसकी सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन जो है ना वो बड़ी अच्छी हुई है. डेटा साइंस एंड एनालिटिक्स की सर्विसेज आप दे सकते हैं जी. डेटा साइंस इज मेकिंग अस स्मार्टर एंड मोर इनोवेटिव इन सो मेनी वेज. हाउ डज इट ऑल वर्क इन द डेटा साइंस एंड एनालिटिक्स X सीरीज, यू विल गेन इनसाइट इनटू द लेटेस्ट डेटा साइंस टूल्स एंड देयर एप्लीकेशंस इन फाइनेंस, हेल्थ केयर, प्रोडक्ट डेवलपमेंट, सेल्स एंड मोर. तो जी एक डेटा साइंस और एनालिटिक्स रिलेटिवली है बहुत पुरानी फील्ड, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गई है अब डिजिटल मार्केटिंग के वर्ल्ड में. और डेटा को स्टडी करते हुए अपने एनालिसिस देना और उस डेटा को स्टडी करते हुए आप फ्यूचर प्रिडिक्ट करना, ये बहुत ही जो है ना एक टेक्निकल भी कह लें और बहुत ही इन डिमांड जो है ना फील्ड है आज के टाइम में. ठीक है जी, डेटा साइंस एंड एनालिटिक्स में आप क्या कर सकते हैं, AB टेस्टिंग, जैसे हमने बात की थी कि AB टेस्टिंग क्या होती थी, कि दो सिमिलर हम काम देखते हैं और उसमें थोड़ी सी बस हम मॉडिफिकेशन करते हैं जस्ट टू सी कि क्या चीज़ हमारे लिए ज़्यादा बेहतर वर्क कर रही है. ये कुछ भी हो सकता है, आपने दो, वैसे अगर ग्राफिक डिज़ाइनिंग में आप AB टेस्टिंग करेंगे तो आप दो लोगो बना देंगे और दो लोगों को साथ में रख के देखेंगे जी कौन सा बेहतर लग रहा है. आप फेसबुक की फील्ड में आते हैं तो आप दो डिफरेंट एड्स बनाते हैं, उसका या तो क्रिएटिव डिफरेंट हो सकता है, उसकी ऑडियंस डिफरेंट हो सकती है, उसकी जो है बिड प्राइस डिफरेंट कर सकते हैं आप, एंड देन आप देखते हैं कि जी मुझे कौन सा ऐड या कौन सा क्रिएटिव डिज़ाइन बेहतर रिजल्ट्स दे रहा है. सेम चीज़ डेटा साइंस एंड एनालिटिक्स में क्या होती है कि जी आप एक ऑडियंस या अपना यूज़र का एक डेटा एक
जगह रखते हैं, दूसरी जगह आप दूसरा डेटा रखते हैं। फॉर एग्जांपल आपने एक रखा गुलशन इकबाल का डेटा, दूसरी जगह आपने रखा जी फेडरल बेरिया का डेटा, और अब आपने अपनी एक कैंपेन चला दी एड्स की या एसएमएस मार्केटिंग कैंपेन, और आपने देखा कि जी दोनों ऑडियंस में से कौन सी ऑडियंस है जिसका ज़्यादा रिस्पॉन्स मिल रहा है। तो लेट्स से आपने हज़ार हज़ार लोगों का टारगेट किया था, अब आपको पता चला जी गुलशन से ज़्यादा बेहतर रिस्पॉन्स आया, तो अब आप क्या करेंगे, अब आप अपनी ज़्यादा बजट, ज़्यादा अटेंशन, ज़्यादा फोकस जो है गुलशन की ऑडियंस पे रखेंगे जहाँ से आपको बेहतर रिस्पॉन्स मिल रहा है। डेटा विजुअलाइजेशन आप कर सकते हैं जी, यूज़र को, अपने क्लाइंट को आप डेटा विजुअलाइज करके दिखा सकते हैं कि जी ये जो डेटा हमने गैदर किया है उसकी क्या इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं, क्या इम्प्लीकेशन है, क्या फ्यूचर देखते हैं आप उस डेटा को बेस पे लेकर। डेटा एक्सट्रैक्शन डिफरेंट जगहों पे जो है ना आपका डेटा अवेलेबल है, और आप क्या कर सकते हैं कि वहाँ से डेटा ग्रैब कर सकते हैं। अच्छा, डेटा एक्सट्रैक्शन दो दफ़ा हो गया। डेटा माइनिंग एंड मैनेजमेंट, मशीन लर्निंग एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस। डेटा माइनिंग एंड मैनेजमेंट में भी ये चीज़ होती है कि आप डिफरेंट ग्रुप्स पे, डिफरेंट जगहों से आप कोशिश करते हैं कि मुझे जो मेरा रेलिवेंट डेटा है वो मुझे मिल जाए, और देन आप उसको अपने कामों के लिए यूज़ करते हैं। मशीन लर्निंग किस तरह से काम करती है वो एक प्रॉपर अलग एक फील्ड है, जैसे लेट्स सपोज आजकल बहुत सारे AI टूल्स बन रहे हैं जिसमें आप मशीन को कुछ स्पेसिफिक टास्क बता दें, स्पेसिफिक इंटरेस्ट बता देते हैं कि जी एक शख्स जो लेट्स से डोमिनोज पिज्ज़ा में इंटरेस्टेड है वो मेरा टारगेट ऑडियंस है, तो अब वो सॉफ्टवेयर क्या करेगा, वो ऑटोमेटिकली देखेगा जितना डेटा उसके पास अवेलेबल होगा इंटरनेट की दुनिया में ओपन, वो सबको स्टडी करके उसमें से जो है ना डेटा माइनिंग करके फिर आपको निकाल के देगा कि जी ये लोग हैं जो कि पिज्ज़ा में ना डोमिनोज पिज्ज़ा में इंटरेस्टेड हैं, तो आप जो है अपना नया अगर पिज्ज़ा का ब्रांड लॉन्च कर रहे हैं तो आप इनको पिच कर सकते हैं। क्वांटिटेटिव एनालिसिस भी आप ये करते हैं कि जी आप देखते हैं कितना डेटा आपके पास है, फॉर एग्जांपल आपके पास 2000 यूजर्स का डेटा है जिसमें से 1000 मेल है 1000 फीमेल है, और आपने अपनी जो फील्ड सेलेक्ट की है, जो आपने कैटेगरी सेलेक्ट की, आपने कहा कि जी ये दोनों मेरे कस्टमर्स हैं, मुझे ये देखना है कि फीमेल ज़्यादा परचेज कर रही हैं या मेल ज़्यादा परचेज कर रहे हैं, तो आप उनका क्वांटिटेटिव एनालिसिस करके देखते हैं कि अच्छा जी हज़ार हज़ार लोगों में से लेट्स से जी मेल ने शॉपिंग की है 80,000 रुपये की, फीमेल ने कर ली है 1,00,000 रुपये की, तो आप इसमें अपना कंक्लूजन बना सकते हैं कि जी फीमेल जो है वो मेरी ज़्यादा स्पेंड कर रही है मेरे प्रोडक्ट के ऊपर। ट्रांसलेशन इंडस्ट्री एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है फ्रीलांसिंग के वर्ल्ड में, जिसमें जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया कि इफ़ यू नो मोर देन वन लैंग्वेज तो आपका सर्वाइवल रेट जो है फ्रीलांसिंग मार्केट प्लेस में वो काफ़ी हद तक जो है ना इंक्रीज हो जाता है। अच्छा जी, टॉप 10 लैंग्वेजेस कौन सी चल रही हैं, इंग्लिश, चाइनीज, स्पेनिश, जापनीज, पोर्टुगीज, जर्मन, अरेबिक, फ्रेंच, रशियन, कोरियन एंड देन ऑल द रेस्ट। तो अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज आती है तो दैट मीन्स कि आपने एक बहुत बड़ा चंक जो है अपनी मार्केट का वो ग्रैप कर लिया है फ्रीलांस मार्केट का। साथ में अगर आपको चाइनीज़ आती है तो आप एक ऐसी फील्ड में इन हो जाते हैं जहां आपको कंपीट करने के लिए आई वुड रादर से 80-90% कॉम्पिटिशन कम हो जाता है। देन अगर आप स्पेनिश या जर्मन या फ्रेंच की लैंग्वेजेस आप सीख लेते हैं तो आप उस क्लाइंट को इजीली टैप कर सकते हैं, क्योंकि ये काम बहुत ज़्यादा लोग नहीं कर रहे होंगे तो चांसेस आपके बढ़ जाते हैं इफ़ यू आर इनटू लैंग्वेजेस। सो द ट्रांसलेशन इंडस्ट्रीज मेन प्लेयर्स आर ट्रांसलेटर्स दैट वर्क इन हाउस और फॉर अ ब्रांड और क्रिएटिव एजेंसी, इन हाउस एट अ लैंग्वेज सर्विस प्रोवाइडर, और फ्रीलांस ट्रांसलेटर्स वर्किंग फॉर एजेंसी। अकॉर्डिंग टू रिसेंट स्टडीज फ्रॉम कॉमन सेंस एडवाइजरी the translation industry is estimated to be worth 33.5 billion globally. The revenue split आप देख सकते हैं किस तरह से जी यूरोप और नॉर्थ अमेरिका पे ज़्यादा चंक है, बाकी एशिया और बाकी कंट्रीज में, बाकी रीजन्स में इतना रुझान नहीं है। ठीक है, देन उसके बाद हम आते हैं हमारी फील्ड है इंजीनियरिंग एंड आर्किटेक्चर के ऊपर। तो हमारी इनफैक्ट क्लास में भी कुछ आर्किटेक्ट्स भी हैं, इंजीनियर्स भी हैं, तो आप अपनी सर्विसेज जो हैं
वो भी प्रोवाइड कर सकते हैं फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स के थ्रू. आर्किटेक्चर इंजीनियर्स अप्लाई मैथमेटिकल एंड साइंटिफिक प्रिंसिपल्स टू बिल्डिंग डिजाइन, कंसंट्रेटिंग ऑन स्ट्रक्चरल डिमांड्स एंड फंक्शनैलिटी व्हाइल टेकिंग इनटू अकाउंट इकोनॉमिक एंड सेफ्टी फैक्टर्स. दे मे डिजाइन सिस्टम्स विद इन अ बिल्डिंग पर्टेनिंग टू फॉर इंस्टेंस हीटिंग एंड एयर कंडीशनिंग, लाइटनिंग एंड प्लम्बिंग. Architectural engineers need to be able to diagram designs manually as well as through computer aided drafting CAD. Achha ji, aap again, if you are an engineer in architecture, aap us tarah ke bhi kaam dhoond sakte hain freelancing pe. Client ki requirement ho sakti hai koi bhi structure banane ki, kisi structure ko fix karne ki. Although communication gap ka ek thoda isme issue aata hai, but if something is building from scratch तो आपके लिए easy हो जाता है कि आप पहले ही अपना plan approve करवा के और then उसको execute करवाएं तो it could be easier for you. Engineering and architecture में कौन कौन सी fields आ जाती है जी? 3D modeling आ जाती है, architecture आ जाता है, chemical engineering आ जाती है, civil and structural engineering आ जाती है, contract manufacturing, electrical engineering and product design. ये सारी services हैं जो कि engineer या architectures को पता है कि क्या क्या सर्विसेज हैं और वो किस तरह से जो है ना इन सर्विसेज को सेल कर सकते हैं टू एन ऑनलाइन कस्टमर. लीगल सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हैं जी. लीगल सर्विसेज में अगेन जब आप एक डिफरेंट रीजन के क्लाइंट को टारगेट कर रहे होते हैं तो वहां के लॉज भी डिफरेंट है, वहां का लॉ का स्ट्रक्चर भी डिफरेंट है. सो आपको वो स्टडी करना है, आपको वो मास्टर करना है. यू नीड टू मेक श्योर कि आप उनकी बुक्स के हिसाब से लीगल कंसल्टेंसी प्रोवाइड करेंगे उनको. लीगल सर्विसेज आर ऑफन थॉट टू बी वन ऑफ द मोर एक्सपेंसिव थिंग्स अ पर्सन मे नीड ड्यूरिंग देयर लाइफ नेक्स्ट टू इमरजेंसी मेडिकल केयर एंड द कॉस्ट ऑफ बाइंग अ होम. फॉर्चुनेटली देयर आर मेनी डिफरेंट प्लेसेस यू कैन टर्न टू फॉर फ्री और लो कॉस्ट लीगल सर्विसेज, इंक्लूडिंग फ्री लीगल सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द गवर्नमेंट, लॉ फर्म्स एंड इवन लॉ स्कूल्स. अच्छा जी, तो बेसिकली ये है कि एक तो लीगल सर्विसेज बड़ी महंगी कंसिडर की जाती हैं, दूसरा ये है कि ज़िंदगी मौत के मसले इससे बस पहले तक जो है इसको कंसिडर किया जाता है कि अगर ज़िंदगी मौत का मसला एक्सट्रीम है तो बस उससे जो पहला मसला है वो आपका लीगल सर्विस का होता है, वरना उससे पहले आप कोशिश करते हैं कि इसको अवॉइड ही किया जाए. लेकिन बाहर मुल्क में फिर भी इसका रुझान थोड़ा ज़्यादा है कि जी लीगल को इन्वॉल्व किया जाता है अक्सर कामों. सो वॉट यू कैन डू इज बेसिकली कि आप अपनी लीगल सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं. ऑल द बाहर मुल्कों में बहुत सी चीज़ें ऐसी लीगल सर्विसेज फ्री भी मिल रही होती हैं, लो कॉस्ट पर भी मिल रही होती हैं, गवर्नमेंट भी प्रोवाइड कर रही होती है, लेकिन एक मार्केट फिर भी है. अकाउंटिंग एंड कंसल्टिंग की बहुत बड़ी फील्ड है जो कि फ्री लांसिंग में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जिसमें फाइनेंस, अकाउंटिंग, मैनेजमेंट एंड इकोनॉमिक्स आ जाती है. अच्छा जी, विदाउट अकाउंटेंट्स, फाइनेंशियर्स एंड इकोनॉमिक्स बिजनेसेस वुड गो बैंकक्रप्ट, जी हमें पता है. अकाउंटिंग की फील्ड्स क्या क्या आ सकती हैं जी? अकाउंटिंग कर सकते हैं आप, फाइनेंशियल प्लानिंग करके दे सकते हैं क्लाइंट्स को, ह्यूमन रिसोर्सेज आप उनकी मैनेज कर सकते हैं, आप मैनेजमेंट एंड कंसल्टिंग प्रोवाइड कर सकते हैं. ओके जी, रिमेंबर हाई स्किल जॉब्स गॉट मोर रेट्स एंड ईजी टू फाइंड, low skill jobs got low rates and are difficult to find. More technical jobs gives promising career. Non-technical persons should not depend on one job and try to enhance their skills. You may start with freelancing, but your ultimate goal should be to become an entrepreneur. So जी, सबसे पहला point ये कह रहे हैं कि हाई स्किल जॉब्स जो होती है ना, जिनकी बड़ी डिमांड होती है मार्केट में, तो वो करने वाले भी बहुत होते हैं और वो जॉब्स जो है ना इजी आसानी से मिल भी जाती हैं. पहली बात उसमें होता ही है कि सिंस यू हैव अ गुड स्किल इन दिस पर्टिकुलर जॉनरा, तो उसमें क्या होता है कि उसको जितने भी लोग ढूंढ रहे हैं तो सिंस करने वाले बहुत कम लोग होंगे क्योंकि हाई स्किल जॉब है, तो वो क्या करेंगे, वो आपके पास भी वो ईजिली रिपीटेडली शो हो जाएगा उनका प्रपोजल या उनका जो एड है बेसिकली. और वॉट यू नीड टू डू इज कि आप उसको अच्छे रेट्स पे क्लोज भी कर सकते. लो स्किल जॉब्स जैसे कॉन्टेंट राइटिंग, लोगो डिजाइनिंग और इस तरह की जो चीज़ें,
इसमें एक तो आपको रेट्स भी लो मिलते हैं और मुश्किल से भी मिलती है क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग हैं करने वाले, तो चांसेस जो होते हैं ना, अगर आप प्रोबेबिलिटी की तरफ जाते हैं तो हाई स्किल्ड में अगर मैं कहूँ जी 1 out of 100 चांसेस हैं, तो लो स्किल जॉब्स हैं आपके ये 1 out of 1000 या मे बी मोर 1 out of 5000 चांसेस हो जाते हैं, इतनी क्लटर्ड मार्केट है लो स्किल जॉब्स की। जितनी ज़्यादा आपकी टेक्निकल जॉब होगी उतना ज़्यादा ही आपका प्रॉमिसिंग करियर होगा क्योंकि आप इजीली रिप्लेसेबल नहीं होंगे। नॉन टेक्निकल पर्सन अगर आप हैं तो आपने एक जॉब या एक पर्टिकुलर कैटेगरी या फील्ड में रिलाय नहीं करना है, यू नीड टू हैव मोर देन वन सेट ऑफ स्किल्स। जो हम बात भी अक्सर करते रहते हैं कि एक किसी चीज़ में एक्सपर्ट हो जाए लेकिन बाकियों की भी नॉलेज रखें, वो इसीलिए है कि कल को अगर आपको क्लाइंट सोशल मीडिया मैनेजमेंट का बोलता है तो आपको अगर थोड़ी बहुत ग्राफिक डिजाइनिंग आती है, आपको थोड़ा बहुत जो है ना मार्केटिंग कैलेंडर्स बनाने आते हैं, आपको सोशल मीडिया आता है, तो आप इवेंचुअली जो है ना उस क्लाइंट को ग्रैब कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ कंटेंट राइटिंग ही लेकर जाएंगे तो क्लाइंट कहेगा जी मैं ग्राफिक डिजाइनिंग किसी और से कराऊं, कंटेंट किसी और से लिखवाऊं, सोशल मीडिया कैलेंडर और सोशल मीडिया मैनेजमेंट किसी और से कराऊं, इतनी जगह पैसे देने से अच्छा कि मैं कोई एक रिसोर्स ले लूं जो मेरे लिए ये सारे काम कर दे। अच्छा जी, यू मे स्टार्ट विद फ्रीलांसिंग, आप अपना करियर फ्रीलांसिंग से स्टार्ट कर सकते हैं, बट आप इसको अपना थ्रू आउट द लाइफ गोल मत बनाइएगा, उसको जितनी जल्दी हो सके एक बिजनेस में कन्वर्ट कीजिएगा, जितनी जल्दी हो सके उसमें आपने खुद को एक एंटरप्रेन्योर में कन्वर्ट करना है। ठीक है, अब सिनेरियो ये है कि हमें आज जो है ना फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स के बारे में भी थोड़ा पढ़ना है, जो कि ऑलरेडी मैंने मेंशन तो कर दी है, जस्ट इसको एक ज़रा क्विक जो है ना हम इसको गो थ्रू कर लेते हैं। डिफरेंट फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स हैं, हम अभी तक सिर्फ अपवर्क या फाइवर ही आप लोगों ने सुना होगा, अब हम थोड़ी और वेबसाइट्स के बारे में आपको बताते हैं। जी फाइवर हम बात कर रहे हैं कि जी फाइवर में जो है ना आप इट्स वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स जिसमें हमें अपने अकाउंट्स क्रिएट करने ही हैं। देन अपवर्क आ जाता है जिसमें आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो काम है वो बड़े ईजिली मिल जाते हैं। टॉपटेल एक फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म है जिसमें जो कि बहुत ही जो है ना आप कह सकते हैं प्रिसाइज या बहुत ही प्रोफेशनल लोगों को हायर करते हैं। आई वुड रादर से टॉप 3% ऑफ द फ्रीलांसर्स जो है ना वो सिर्फ टॉपटेल को सक्सीड कर सकते हैं, उसका स्क्रीनिंग प्रोसेस पास कर सकते हैं, तो इसको अभी हम इनिशियली नहीं देखेंगे। freelancer.com पे आप जो है ना ईजिली जो है आप दूसरे फ्रीलांसर से कम्पीट भी कर सकते हैं और आप अपनी स्किल्स को जितना इम्प्रूव करेंगे उतना ईजिली आपको इसमें काम भी मिलेगा, तो ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हमें एंटर करना है। guru.com यस वी आर गोइंग टू क्रिएट अकाउंट ऑन दैट एज वेल। मोर और लेस ये सारी वेबसाइट जो हैं ये सिमिलर नीच पे ही हैं जो कि हर तरह का काम आपको जहाँ से मिल जाएगा। 99designs जो है वो प्योरली ग्राफिक डिजाइनिंग इलस्ट्रेशंस रिलेटेड है, यहाँ पे आप अपने डिज़ाइन सबमिट करवाते हैं, आपके कॉम्पिटिशन्स भी हो रहे हैं, आपको काम भी मिल रहा होता है, लेकिन ये मेनली जो है ग्राफिक डिज़ाइनर से ही फील्ड से रिलेटेड है। पीपल पर आर में आपको डिफरेंट प्रोजेक्ट्स मिल जाते हैं जी, तो ये भी हमें ज्वाइन करना है। आई राइटर जो है वो मेनली कॉन्टेंट रिलेटिंग राइटिंग रिलेटेड कामों से रिलेटेड है, एंड सिंस वी आर इन टू कॉन्टेंट मार्केटिंग तो इसमें भी आपको अपना अकाउंट बनाना है। आई फ्रीलांस अगेन इसमें जो है ना डिफरेंट तरह के आप काम कर सकते हैं, सो इट इज ऑल्सो अ गुड प्लेटफॉर्म टू हैव योर प्रेजेंस ऑन। प्रोजेक्ट फॉर हायर इसमें भी आप जो है ना बहुत सारी इसमें कैटेगरीज हैं, तो आप इसमें भी अकाउंट बना लें, सो इट्स गुड फॉर यू। सिंपली हायर्ड अगेन ये भी हमारे टारगेट लिस्ट में एक प्लेटफॉर्म है। ठीक है, तो अब आपने करना ये है
फ्रीलांसर पे स्पैम बहुत है। अच्छा चलें, वो चीज़ें जब हम आएंगे उसमें देखेंगे। मेरा भी इनिशियल देखें, मेरा फोकस भी मोर और लेस अपवर्क पे है। मैं तो इनफैक्ट फाइवर को भी जो है स्पैम ही कंसिडर करता हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लटर है। लेकिन ये है कि इफ देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे वाली बात है कि हम कोशिश करेंगे, स्टार्ट करेंगे एंड हो सकता है कि हमें काम मिल जाए इन फ्यूचर। अच्छा जी, जिस जिसको इस ग्रुप के बारे में नहीं पता, तो जी NFTP बैच 1 UK कंटेंट का हमारा एक ग्रुप है, जिसका लिंक मल्टीपल टाइम्स शेयर भी हो चुका है चैट्स में भी और व्हाट्सएप ग्रुप पे भी। यहीं पे हमारी सारे लेक्चर्स सबमिट होते हैं, यहीं पे हमारे डिस्कशंस भी होते हैं, यहीं पे हम जो है ना अपनी सारी अनाउंसमेंट्स भी कर रहे होते हैं। तो जब ये लेक्चर 7 मैंने अपलोड किया था, इसके साथ ही मैंने यहाँ पे जानबूझ के असाइनमेंट नंबर 3 दिया था, बिकॉज मैं देखना चाह रहा था कि कितने लोग हैं जिनके फोकस या जिनकी अटेंशन जिनके पास है ना है। कि मैंने बात की थी कि यू ऑल आर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स, अब आप स्पून फीडिंग के जरा टाइम से निकले, एंड यू नीड टू बी अटेंटिव, यू नीड टू बी क्रेविंग फॉर समथिंग, सो यू नीड टू मेक श्योर कि आपको चीज़ें नजर आए सामने, आंखों के सामने पड़ी हुई चीज़ें नजर आए। तो जी यहाँ पे मैंने बोला था कि आपने अपनी प्रोफाइल्स बनानी है लिंक्डइन पे। अगेन सिली क्वेश्चंस मत पूछिएगा कि सर अगर बनी हुई है तो दोबारा बनानी है नहीं बनानी। ऑब्वियसली एक प्रोफाइल चाहिए सिर्फ आपकी, जिससे आप काम करेंगे। लिंक्डइन, अपवर्क, फाइवर, freelancer.com, क्रेडिटलिस्ट, ग्रू, पीपल पर आर, आई राइटर, आई फ्रीलांस, प्रोजेक्ट पर आर एंड सिंपली हायर्ड। यहाँ पे आप एटलीस्ट अपने अकाउंट्स बना लें, और जितना जल्दी हो जाए बना लें, क्योंकि उतना ही ईजी आपके जब नेक्स्ट वीक में आप तो मिस नौरीन कंटेंट राइटिंग स्टार्ट करवाएंगी, तो उसमें आपकी हेल्प हो जाएगी, आपको इन सारे प्लेटफॉर्म्स के कंटेंट जो सेक्शंस हैं जहाँ पे कंटेंट रिक्वायर्ड है उनको फिक्स करने के लिए। ठीक है जी, चलें क्वेश्चंस की तरफ आ जाते हैं। जी राफिया, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी सर, मैं तो उस वक्त आपसे क्वेश्चन पूछा था ना जब आपने, और सर मैं तो काइंडली आपका जो है ना लेक्चर देखती हूँ रोजाना टाइम निकाल कर जो है, लेकिन जो है वो कल वाकई मुझे नजर नहीं आया सर। रफिया काम की बात करें, काम की बात करें, बहुत सारे हाथ खड़े हैं, कोई सवाल है तो पूछें जल्दी से। अच्छा सर, मैं ये पूछना चाहती जैसे अभी आपने जो बताया था कि स्किल्स के बारे में, तो अगर हम जो है अपने स्किल्स को और मजीद इन्हेंस करें जैसे, तो फिर हम जो है मजीद उस पे जो है वो कर सकते हैं काम। जी हाँ जी, ठीक है सर। जी जाहिद सर, एक तो आपने जो टास्क के हवाले से पूछा था तो वो मैं आपको ये इन्फॉर्म करना चाह रहा था कि मैं क्योंकि स्पेशली कंटेंट के हवाले से एक ब्रांड बना रहा हूँ, तो वेबसाइट इन प्रोसेस है और मैंने उस पर काफी काम किया है, तो क्या ये मेरी थिंकिंग ठीक है कि मैं चाह रहा हूँ कि एक दफा मैं थोड़ा सा वेबसाइट में स्टफ वगैरह डाल के उसके बाद अगर मैं ज्वाइन करूंगा तो हो सकता है कि प्रोफाइल पे फर्क पड़े और वो प्रॉपर एक ब्रांड लगेगा, तो इसलिए जो है वो मैं छोटी छोटी साइटों पर तो बन गए मेरे फेसबुक ट्विटर वगैरह पे, लेकिन जैसे अपवर्क फाइवर या जो बड़े बड़े हैं तो मैं चाह रहा हूँ कि एक दफा वेबसाइट बन जाए तो ताकि मैं उसका जब रेफरेंस दूँ तो एक अच्छी प्रोफाइल बने, वो पूरा एक ब्रांड लगे, तो ऐसे ठीक है सर? देखिए वो वेबसाइट का लिंक तो आप कभी भी इनपुट कर सकते हैं, और अभी तो हम पिचिंग स्टार्ट भी नहीं कर रहे हैं क्लाइंट को, लेकिन ये कि आप प्रोफाइल्स बनानी स्टार्ट कर दें ताकि ये हो कि जैसी आपकी वेबसाइट रेडी हो, ऑल यू नीड टू डू इज कि आप अपनी वेबसाइट का लिंक इनपुट करें और यू आर रेडी टू गो। वरना आप वेट करेंगे कि वेबसाइट बन जाएगी फिर मैं अकाउंट क्रिएशन स्टार्ट करूंगा, तो आपका कुछ नहीं एक दिन जो है ना एक्स्ट्रा जाया हो जाएगा। अच्छा मैं वो बना लेता हूँ सर। और एक और चीज़ अभी आज के लेक्चर के बाद मेरे माइंड में आई कि अब वो क्योंकि ब्रांड वो सिर्फ कंटेंट से रिलेटेड होगा तो वो वेबसाइट भी अलग होगी, अब आज जो आपने दूसरी चीज़ें बताई उसमें भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैं समझ रहा हूँ कि हम सर्विसेज दे सकते हैं, तो अब वो क्या फिर उस निच के लिए अलग से पर प्रोफाइल्स बनाएं? अब ये डिपेंड करता है कि आप अपनी प्रोफाइल किस तरह से बना रहे हैं। अगर जैसे आपने एक प्रोफाइल बना ली है कॉन्टेंट से रिलेटेड और अब आप सर्विस प्रोवाइड करना चाह रहे हैं डेटा एंट्री, तो चलें कंटेंट में आ जाएगी,
आप वीए की सर्विस लेट से प्रोवाइड करना चाह रहे हैं, तो आप एक अलग प्रोफाइल बना सकते हैं। मतलब अलग प्रोफाइल का मतलब अलग अकाउंट नहीं है, आप सेम प्लेटफॉर्म पे रहते हुए अपनी डिफरेंट प्रोफाइल भी बना सकते हैं, या आप एक ही प्रोफाइल में रहते हुए अपने मल्टीपल काम भी डिफाइन कर सकते हैं, क्योंकि यार लोग मल्टी टैलेंटेड भी होते हैं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि इफ यू आर गुड इन कंटेंट राइटिंग तो आप वर्चुअल असिस्टेंट अच्छे नहीं बन सकते, या आप हो सकता है आप डेटा साइंटिस्ट बहुत अच्छे हो। तो ये सारी सर्विसेज अगर आपको आती हैं तो आप अकेली एक प्रोफाइल पे भी ये काम कर सकते हैं। तो सर क्लाइंट ये देख रहा होगा कि इनका कंटेंट का भी ब्रांड है और उसके अलावा भी इनके ब्रांड्स हैं। हाँ देखिए, अगर आप एज अ कंपनी जा रहे हैं ना, तो फिर तो आप एजेंसी अकाउंट बनाएंगे, और एजेंसी अकाउंट में तो और बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, उसमें तो फिर आप हर चीज प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि एजेंसी सर्विस बाउंड थोड़ी होती है या कैटेगरी बाउंड थोड़ी होती है। वो तो कहेंगे कि जी हम हर सर्विस प्रोवाइड कर देंगे, जो भी आपको काम है हम हायर कर लेंगे बंदा उसके लिए। तो वो अकाउंट सर सेम इसी तरह से बनता है एजेंसी का? एजेंसी का अकाउंट बनता है थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनता है, वो जब हम आगे जाएंगे एजेंसी अकाउंट की तरफ तो हम आपको सिखा देंगे, या आप गूगल भी कर सकते हैं, आप तो स्मार्ट हैं यार। आप डायरेक्ट देखें अपवर्क एजेंसी अकाउंट क्रिएशन, उसकी फीस लगती है $20 पर मंथ, लेकिन वो बन सकता है उसमें। अच्छा, और बाकी सर वो एक रिक्वेस्ट ये थी कि मंडे का जो लेक्चर है वो काइंडली पोस्ट कर दीजिएगा। मंडे का लेक्चर ने मुझे यार बड़ा परेशान करके रखा हुआ है, वो मैं 6 दफा एडिट कर चुका हूँ, लेकिन हर दफा जो ना वो मेरे सिस्टम को हैंग कर रहा है। तो आज मैं कोशिश करता हूँ उसको दूसरे सिस्टम पे मूव करके फिर एडिट करूंगा। राइट सर, ठीक है जी। तो बस जी बोले। आपकी आवाज नहीं आ रही तबस्सुम, और जितने भी असाइनमेंट है ना आ रही सर जी? आ रही है, बोले। वीकेंड पे हम जमा करवा सकते हैं सारे असाइनमेंट, क्योंकि जॉब के बाद फिर क्लास का टाइम हो जाता है तो मैं टाइम नहीं दे पा रही उस चीज को। हाँ, वीकेंड पे इंशाल्लाह मैं जमा। कोई इशू नहीं, कोई इशू। ओके सर, थैंक यू। जी निसार आलम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। हेलो जी सर, एक चीज तो मुझे पूछनी थी, मैंने आपसे व्हाट्सएप पे एक चीज शेयर की थी अपवर्क के जॉब के वाले से इंटर्नशिप की। सर वो आपने देख ली थी? हाँ वो मैंने देख ली थी, वो मैं आपको उसी पे रिप्लाई करता हूँ फ्री टाइम में। अभी टॉपिक रिलेटेड कोई सवाल है? सर नहीं अभी तो फिलहाल। सर ये क्या यही के बिट्स कर रहा हूँ फिलहाल। ठीक है, ठीक है, हम डिस्कस करते हैं। जी आयशा जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर आज हमने डिफरेंट सेट्स ऑफ स्किल डिस्कस की है, जैसे अकाउंटिंग भी डिस्कस की, एडमिनिस्ट्रेशन भी डिस्कस की। तो मैं जैसे फाइनेंस अकाउंटिंग को प्रेफर करती हूँ, तो कंटेंट राइटिंग मेरे लिए फिर रेलेवेंट रहता है? बिल्कुल रहता है। देखिए बिल्कुल रहता है। अगेन बात हुई ये, आप तो अपना सिर्फ काम, वो काम बता रही है ना कि जो आप काम करना चाह रही हैं क्लाइंट्स के लिए, पर वो काम आपके पास आएगा कैसे? उसके लिए आपको क्लाइंट से कम्युनिकेट करना पड़ेगा, उसके लिए आपको अपनी प्रोफाइल बिल्ड करनी पड़ेगी, और इन सब चीजों में कॉन्टेंट का बहुत अमल दखल है। एग्जैक्टली सर, एक्चुअली जब बिड हम लिखते हैं तो उसमें तो कंटेंट की यानी इंफॉर्मेशन की देनी होती है हमें अपना। एग्जैक्टली, हर बिड के साथ एक कवर लेटर जाता है या प्रपोजल जाता है, जिसमें आपकी प्रेजेंटेशन स्किल्स, आपकी टॉकिंग स्किल्स, आपकी एंगेजिंग स्किल्स, ये सब मैटर करते हैं उसमें। अब मैंने यही सोच के इस कोर्स के लिए परसों किया था। ठीक है, तो हाँ सही। अच्छा यार वो एक लड़के का भी हैंड रेस था, मैंने बाय मिस्टेक जो ना हैंड को लोअर कर दिया। उस्मान आपका हैंड रेस था ना? जी उस्मान। यस सर, मेरा था, मुझे ये पूछना था कि मैंने प्रोफाइल क्रिएट कर दी है और वहां पर लाइक वो जो कंटेंट्स आ रहे हैं, लाइक ये लोग चाह रहे हैं, जो मैंने स्किल्स अपनी डाली हुई थी वहां पर कि मेरे स्किल्स ये हैं, तो लाइक वहां पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो वहां पर सबमिट अ प्रपोजल, लाइक इसका मुझे समझ में नहीं आ रहा।
ये आपको बाद में समझाएंगे, अभी सिर्फ अकाउंट क्रिएशन की बात हो रही है। हाँ वो ये असाइनमेंट था जो मैंने सीईओ असाइनमेंट नंबर जो 3 था वो मैंने कंप्लीट कर लिया, इस वजह से कुछ क्वेरीज आ रही थी, मैंने सोचा सर से पूछ लूंगा। हाँ बस ठीक है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी ये है कि ताकि क्लास पर साथ लेकर चले। ठीक सर। जी आयशा, मुझे ये पूछना था कि जैसे अलग अलग जगह पर हमने आईडीज क्रिएट की हैं, तो यहाँ पर अपवर्क पे मैंने एक चीज देखी और एक जगह पर और देखी थी, कोई वेबसाइट थी मैं भूल गई, तो अपवर्क पे मैंने ये देखा कि लिखा होता है पर आर ये चार्ज कर रहे हैं हम, मतलब 100 आ रहा होता है, तो उनको पता कैसे चलता है कि घंटे में हमारा ही काम करके दे रहे हैं, किस तरीके से चार्ज होता होगा? जब आप आएंगे ना आगे वर्क एग्जीक्यूशन की तरफ तो आपको पता चलेगा। अपवर्क का एक टूल होता है जिसमें वो आपके जो है ना एक तरह का कैलेंडर आप उसको कह लें, वो टास्क शेड्यूलर या तो आप उसको कह लें, वो एक एप्लीकेशन एक टूल होता है। उसमें क्या होता है कि जैसे ही आप क्लाइंट के काम स्टार्ट करते हैं तो आप वहाँ पे ना क्लॉक इन कर देते हैं कि जी मैं इस क्लाइंट पे काम स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो उससे क्या होता है, क्लाइंट को भी एक नोटिफिकेशन चला जाता है कि जी अभी जो है ना आप क्लाइंट के प्रोजेक्ट पे बैठ के काम कर रहे हैं, और क्लाइंट को अब एक्नॉलेज भी कर लेते हैं जब उसको लगता है कि हाँ मैंने काम दिया हुआ है और ये कर रहा है, दैट मींस उसको पता चलता है कि अच्छा जी आज 2 बजे से लेकर 3 बजे तक इसने बैठ के मेरे लिए काम किया। तो वो सारी रिकॉर्डिंग भी उसमें हो रही होती है, और पर आर का जो सिनेरियो है ना लोग थोड़ा बहुत कोशिश करते हैं इसको अवॉइड करते हैं, कि एक दफ़ा आपकी क्लाइंट से अंडरस्टैंडिंग बन जाती है ना फिर वो माइलस्टोन पे चले जाते हैं कि जी आप एक काम करें, आप जो है ना मुझे वीकली या मंथली जो है ना आप एक लमसम अमाउंट पे कर दिया करें। तो ये आर की जो वो है ना आप एक उसको कह ले रिकॉर्ड जॉब कर रहे होते हैं इसका डेटा, उससे आप हट जाते हैं, फिर जब क्लाइंट का पेट्रस बिल्ड हो जाता है तो वो पर प्रोजेक्ट बेसिस पे माइलस्टोन बेसिस पे सॉरी वो आपको पे करना शुरू कर देता है। ठीक है सर। और मेरा दूसरा सवाल ये था सर कि ना मैंने कुछ स्किल्स मतलब वहाँ पे कैटेगरी में देखते हुए अपने लिए कुछ स्किल्स सेट निकाल के रखे थे कि मैं क्या क्या कर सकती हूँ, तो उसमें वो ना काफ़ी डिफरेंट टाइप के आ रहे थे, जैसे प्रेजेंटेशन डिज़ाइन कर सकती हूँ, कंटेंट राइटिंग भी कर सकती हूँ, सोशल मीडिया पोस्ट बना सकती हूँ एडोब फोटोशॉप से, डेटा एंट्री और वर्चुअल असिस्टेंट्स का काम मैं कर सकती हूँ। तो ये जब मैं एक ही आईडी में पोस्ट करूँगी अलग अलग, मतलब प्रोफाइल्स अलग अलग इनकी बन जाएंगी, लेकिन मेरा अपना अबाउट जो होगा वो किस तरह का मुझे लिखना चाहिए, क्योंकि मैंने फिर इनके हिसाब से ना जाके आईडीज पे चेक भी किया, तो उसमें एक ही एक उनके ना मतलब प्रोफेशनल बिल्कुल वो जो बनी हुई थी ना उसमें एक ही चीज की स्पेशलाइजेशन थी उनकी, तो उसी के बारे में उन्होंने अबाउट में लिखा हुआ था, तो मुझे किस तरीके से अपनी अबाउट में लिखना चाहिए? आप भी एक प्रायोरिटी सेट करेंगे कि जिस फील्ड में आपको लगता है कि आपका मेन फोकस होना चाहिए या जिस फील्ड से आपको लगता है कि आपको ज्यादा लेवरेज या बिजनेस मिलेगा, आप उसको अपनी मेन प्रायोरिटी बनाएंगी, और बाद में एक एडिशनल आप लिख देंगे कि यू आर आल्सो एक्सपर्ट इन दिस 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 सर्विस एज वेल। सर वही तो नहीं पता अभी, वही तो चेक करना है खुद के अंदर कि मुझ में क्या मतलब ज्यादा, अभी बहुत टाइम है, अभी बहुत टाइम है, अभी जिंदगी पड़ी है, डोंट वरी वो मिलता रहेगा आपको टाइम। जी शेरचान वेलकम। शेरचान सर अनम्यूट नहीं हो रहा, अभी हो गया? जी जी हो गया सर। मैं ये पूछ रहा था कि फ्रीलांस पे मैं अपना अकाउंट बना रहा था, मुझे यहाँ पे स्टक हो गया, मैं पेमेंट मेथड पे आ गया था, यहाँ से क्या करना है? लेट वेरीफाइड पेमेंट मेथड सर। एक मिनट, आप फ्रीलांसर की बात कर रहे हैं? जी जी फ्रीलांसर की बात कर रहा हूँ। आपके पास लेट वेरीफाइड पेमेंट मेथड, आपके पास कोई अच्छा पेमेंट मेथड में वो बेसिकली आपसे पेमेंट मेथड मांग रहा होगा कि आप पेमेंट किस तरह से लेना चाह रहे हैं, वहां पे आपने अपने कोई भी बैंक अकाउंट की डिटेल्स सबमिट करनी है जो वो एक्सेप्ट कर ले। अच्छा तो मुझे अपने डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का मतलब नंबर डालूं ऐसा, अकाउंट नंबर? नहीं, क्रेडिट या डेबिट का नंबर नहीं डालेंगे आप इसमें डालेंगे अपना बैंक अकाउंट नंबर जहाँ पे आपको पैसा मिले। अच्छा ठीक, मतलब मेरा पर्सनल अकाउंट नंबर डालूं इसपे? हाँ, अब इसके लिए मैं आपको एक लिंक भेज रहा हूँ, आप उसको स्टडी करें और देखें कि अच्छा बैंक डिपॉजिट इसमें लिखा हुआ है कि हाँ बैंक डिपॉजिट ऑफर करता है फ्रीलांसर, तो आप बस ये देखें कि क्या आपका बैंक जो है वो अप्रूव्ड लिस्ट में है कि नहीं है। मैं आपको एक मैसेज कर रहा हूँ लिंक, आप इसको पढ़ लें। ठीक है सर। ठीक है जी फरह साजिद।
जी सर, मुझे ये पूछना है कि जिस तरह मतलब कंटेंट राइटिंग हम पढ़ भी रहे हैं और कंटेंट मार्केटिंग भी हम थोड़ा बहुत कवर कर रहे हैं, तो मतलब बेसिकली हमारा इस कोर्स में जो मेन फोकस है वो कंटेंट राइटिंग पर है या कंटेंट मार्केटिंग पर? दोनों सेम ही चीज है मेरी नजर में। तो कंटेंट राइटिंग के थ्रू जो आप मार्केटिंग कर रहे हो तो उसको कंटेंट मार्केटिंग बोलते हैं। सर वो तो है, लेकिन जैसे जब भी आप कंटेंट लिखेंगे तो कुछ ना कुछ तो मार्केट कर ही रहे होंगे ना। जी सर, तो कंटेंट मार्केटिंग ऑटोमेटिकली होगी। नहीं, जैसे अगर हम इस तरह से प्योरली कंटेंट मार्केटिंग को देखें, ऐसे हम किसी का बिजनेस प्रमोट करें या डिजिटल वर्ल्ड में मतलब ऐसा मार्केटिंग फील्ड देखें, तो उसमें तो बहुत सारी चीजें आ जाती हैं कि जैसे हम किसी के पेज को प्रमोट कर रहे हैं या हम कोई डिजिटल प्रोडक्ट प्रमोट कर रहे हैं, तो मतलब हमारा मेन फोकस इस वक्त मार्केटिंग पे है या मेन फोकस हमारा कंटेंट लिखने पे है? अगेन वही बात है कि आप कोई भी ऐसा काम बता दें जिसमें आप कुछ सेल नहीं कर रही होंगी, ऐसा कंटेंट आप कब लिखेंगे जब आप कुछ भी सेल नहीं कर रही होंगी? और क्लाइंट आपको पैसे क्यों देगा जब आप कुछ सेल ही नहीं कर रही होंगी? अगर कोई क्लाइंट है जो फॉर एग्जांपल जी कॉस्मेटिक्स बनाता है और आप एक आर्टिकल लिख रही हैं विंटर में अपनी स्किन केयर रूटीन का, और आप वो क्लाइंट आपसे वो खरीदता है, तो भी कहीं ना कहीं वो यही चाह रहे हैं ना कि जी जो लड़कियां या जो उसकी टारगेट ऑडियंस है जो विंटर से परेशान है या विंटर की प्रिपरेशन करना चाह रही हैं, वो ये आर्टिकल पढ़ें और इसी आर्टिकल के नीचे मैं अपने प्रोडक्ट्स भी लगा दूंगा। जी सर, तो यही गेम होता है बेसिकली कि अगर आप बिल्कुल अनइंटेंशनल होके फेयर होके भी अगर आप कंटेंट लिखेंगे ना एक आर्टिकल पे कुछ, तो कहीं ना कहीं आप उस पे सूनर और लेटर कुछ ना कुछ सेल कर रही हैं या कुछ ना कुछ मार्केट जरूर कर रही हैं आप उसमें। ओके सर, ठीक है जी। अताउर रहमान। हेलो सर। हेलो सर, मुझे एक चीज पूछनी है। कल आपने एक लेक्चर में एक बात बताई थी कि डिसएडवांटेज ऑफ फ्रीलांसिंग। व्हाट इज अ पार्ट ऑफ फ्रीलांसिंग? डिसएडवांटेज ऑफ फ्रीलांसिंग का बताया था आपने कल। जी जी था कि एम्प्लॉयर बेनिफिट आपको नहीं मिलता। जी, लेकिन सर आज मैंने अपवर्क पे भी देखा है और मैंने freelance.com पर भी देखा है कि वहाँ पर एम्प्लॉयर्स ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि आपको 8 to 5 जॉब करनी है इस टाइमिंग पर, कम बेनिफिट वगैरह। हाँ, तो वो प्रॉपर जॉब हो गई ना, फिर आप फ्रीलांसर कहाँ रहे? आपने तो अपने घंटे बेच दिए सारे। अच्छा, वो दे सकते। इनफैक्ट आज ही मैं बात कर रहा था, आज अदील से मेरी मुलाकात हुई थी, तो हम यही बात कर रहे थे कि अक्सर औकात ऐसा भी होता है कि क्लाइंट आपको हायर कर लेता है फुल टाइम के लिए, लेकिन फ्रीलांसर और एक हायर्ड एम्प्लॉय में डिफरेंस ये है कि फ्रीलांसर का जो टाइम है ना वो उसके हाथ में होता है, वो उसको जिस तरह से चाहे फ्लेक्सिबली यूज कर सकता है, वो उस क्लाइंट के होते हुए और काम भी कर सकता है। आई एम श्योर कि अगर आप इस क्लाइंट के साथ हायर हो जाएंगे ना तो आप उसको बोलेंगे जी मैं और काम भी पकड़ूंगा या मैं और काम भी डिलीवर करूंगा अपने, चाहे फ्री टाइम में ही करें, लेकिन वो आपको मना कर देगा, वो बोलेगा नहीं आपने मेरे साथ ही डेडिकेटेड रहना है। तो वो बेसिकली एक रिमोट जॉब हो जाती है, वो फ्रीलांसिंग नहीं रहती। ठीक है, दूसरा सवाल ये है कि मैंने guru.com पर भी अपना अकाउंट बनाया है। अकाउंट बनाने के बाद आगे जो वेरिफिकेशन वगैरह होती है ना सर जी, तो वहाँ पर वो कहता है यूटिलिटी बिल्स वगैरह भी आप शो करें, अपने बैंक की डिटेल्स वगैरह करें, लेकिन सर वो हो नहीं रहा, वो मुझे वहाँ पर डिफिकल्टीज पेश आ रही है। अच्छा, कोशिश करें कि यूटिलिटी बिल की आपके पास सॉफ्ट कॉपी आ जाए, जैसे कि इलेक्ट्रिक ने व्हाट्सएप पे बिल दे देते हैं आजकल ये लोग, या ईमेल पे अगर आपको बिल आता है आप उसका स्क्रीनशॉट भेजें, ताकि उसमें जितना ज्यादा इंग्लिश होगी ना इन्वॉल्व उतना इजीली आपका ये अप्रूव हो जाएगा। दूसरी चीज, अगर सर वो सॉफ्ट कॉपी ना हो तो? सॉफ्ट कॉपी ना हो तो मंगा लेना व्हाट्सएप पे, जैसे मैंने बताया ना कि इलेक्ट्रिक ने कोई नंबर दिया हुआ है, आप उसको सेव करें ऐसा व्हाट्सएप नंबर, और वहां पे आप अपना बिल की आईडी दें तो वो आपको पूरी उसकी पीडीएफ दे देते हैं अपने आपके पास। ठीक सर, एक और चीज पूछनी है, लेकिन मेरे पीछे और भी कैंडिडेट्स बैठे हैं, आपसे बात करना चाहेंगे। आज freelancer.com से एक प्रपोजल भी आया था, रिप्लाई आया था, वो सवाल से ही बात करना था। अगर आप मैसेज भी पूछ लो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दो सर आप। ठीक है सर, थैंक यू जी, वेलकम जी। किरण। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम।
सर मुझे एक्चुअली आपसे ये पूछना था कि जब हम इतने सारे सॉफ्टवेयर्स पर और इतने सारे एरियाज पर अपने जब अकाउंट्स बना लेंगे तो उसे मैनेज कैसे कर पाएंगे, लाइक बहुत सारे अकाउंट्स बनने के बाद किस तरह से हम देख सकेंगे कि मुझे कहां बताएं ना, आप फेसबुक पे भी देख रही होती हैं, इंस्टाग्राम भी देख रही होती हैं, ट्विटर भी देख रही होती हैं, लिंक्डइन भी देख रही होती हैं, कुछ तो हैं जो पिंटरेस्ट भी देख रहे होते हैं, इसके बाद फिर आप लोग कुछ गेम्स भी खेल रहे होते हैं फोन पे, देन उसके बाद आपके अलग व्हाट्सएप अलग चल रहे होते हैं, बॉटम अलग चल रहे होते हैं, ये सब आप कैसे मैनेज करती हैं? बिल्कुल कर रहे होते हैं मैनेज वो तो हम, बस वो भी इसी तरह होगा, आप एक फोल्डर बना लें अपने फोन में और उस फोल्डर का नाम रखें फ्रीलांसर, उसके अंदर ये सारी एप्लीकेशन डाल दें और अपना एक रिचुअल बना लें कि रोज सुबह उठ के जो है ना इन एप्लीकेशन को, अगर आपका फोन ऑटोमेटिक बैकग्राउंड एप्लीकेशन को बंद कर देता है तो बस रोज सुबह उठ के जब भी आप अवेलेबिलिटी वर्क टाइमिंग है आप उन सब एप्लीकेशन को एक दफा खोल लेंगी ना तो वो ऑटोमेटिकली आपका स्टेटस ऑनलाइन अपडेट कर देगा वहाँ पे, एंड देन उसके बाद आप उसको कंटिन्यू कर सकती हैं। तो अगर आपने कोई प्रपोजल भेजे होंगे तो बस आपको कोई प्रपोजल्स अगर भेजे हुए हैं आपने और आप एक्सपेक्ट करिए किसी कस्टमर का रिस्पांस या रिप्लाई, तो वो ऑटोमेटिकली आपकी एप्लीकेशन खुल गई तो आपको वो खुद ही मैसेज का नोटिफिकेशन आ जाएगा आपके पास। ठीक है, और सर मुझे एक सवाल ये पूछना था, जैसे अपवर्क पर मैंने अब जो अपना अकाउंट बनाया तो मैंने आपसे कल पूछा था कनेक्शंस के बारे में जी। सर इनिशियली जब आप बिल्कुल जीरो एक्सपीरियंस होते हैं तो आपको अपने प्रपोजल खुद भेजने होते हैं क्लाइंट्स के लिए जी। मेरे ख्याल से क्लाइंट्स तो आपको अप्रोच नहीं करता जी। सर हम इनिशियली क्या बिल्कुल एंट्री लेवल के लोगों पे ही भेजना चाहिए या हम इंटरमीडिएट को भी अप्रोच कर सकते हैं? आप अप्रोच तो किसी को भी कर सकते हैं, डिपेंडिंग कि आप कितना अच्छा उसको अप्रोच कर रहे हैं, क्योंकि देखें क्लाइंट सॉरी अगर क्लाइंट ने ओपन रखा है ना अपना प्रपोजल और उसने कोई कंडीशंस नहीं लगाई कि आपकी अर्निंग $500 से ऊपर होनी चाहिए, आप इस पर्टिकुलर कंट्री में रहने चाहिए, अगर ये चीजें सब उसने अपने ब्रीफ में नहीं लिखी हैं तो दैट मींस इट इज ओपन फॉर ऑल। नाउ इट्स अप टू यू कि आप उसको कितनी अच्छी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। फॉर एग्जांपल जी एक क्लाइंट है वो कहता है कि जी मेरा ये बिजनेस है, उसने अपने फेसबुक पेज का लिंक भी दे दिया आपको और वो कह रहे हैं कि जी इस मुझे इसकी जो है ना मार्केटिंग करवानी है, तो एक प्रपोजल होगा जो लोग क्या करते हैं बना बना एक प्रपोजल बना के रख लेते हैं अपने पास, सर आई एम वेरी गुड कैंडिडेट एंड आई विल डू दिस फॉर यू, आई हैव एक्सपीरियंस इन दिस एंड दैट ब्ला ब्ला ब्ला, तो वो तो इस तरह के तो प्रपोजल उसको 100 आ रहे हैं। आपने क्या किया, आपने उसका पेज खोला, आपने उसको स्टडी किया थोड़ा सा, आपने प्लान बनाया उसके लिए और आपने प्रपोजल के साथ ही उसको प्लान बता दिया कि जी मुझे लग रहा है कि आपकी जो है ना प्रोफाइल पिक्चर में ये इशू है, आपके कवर फोटो जो है ना वो ये डिफाइन कर रहा है, आपका अबाउट सेक्शन में जो है ना ये एरर्स हैं जो मैंने इस जो मैं चाहूंगी आप इसको फिक्स करके ये कर दें, एंड फर्दर जो काम है ना उसके लिए आप एक काम करें एक कॉल शेड्यूल कर लेते हैं तो हम इसको फर्दर डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो वो बोलेगा यार इसने ऑटोमेटिकली मेरे इतने काम तो सॉल्व कर दिए तो क्यों ना यार इसको चलो ट्राई कर लेते हैं। तो इस तरह से फिर आपको ना थोड़ा एक जो है ना एडिशनल पुश देना पड़ेगा आपको उनके आंसर ग्रैब करने के लिए। जी सरिश जी समराली हेलो अच्छा जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, मेरा क्वेश्चन ये था कि मुझे असाइनमेंट नंबर 3 है उसमें हमें मतलब लाइक अपने बहुत सारी वेबसाइट्स दी हैं कि जहाँ पे हमें अपना अकाउंट क्रिएट करना है ना जी, तो हमें क्या हर उस पे जो है वो एक ही अपनी प्रोफाइल रखनी है, लाइक अगर जैसे वही बात है कि अगर मल्टीपल टास्क हम कर रहे हैं लाइक मल्टीपल फील्ड्स में हम है तो ऐसा नहीं है कि हम लाइक हम फ्रीलांस पे कुछ मतलब 2-3 अपने शो कर दें फिर दूसरी वेबसाइट पे 1-2 शो कर दें, तो ऐसा पॉसिबल है क्या? देखिए ऐसा उस वक्त पॉसिबल है जब आप उस स्पेसिफिक फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे प्रोफाइल बना रही हैं जो कि एक पर्टिकुलर नीच में ही डील करता है। अब आप आई राइटर पे बना रही हैं तो वहाँ ऑब्वियसली आप कंटेंट राइटिंग रिलेटेड ही प्रोफाइल बनाएंगी। आप 99 डिजाइन पे चली जाती हैं तो आप डिजाइन रिलेटेड प्रोफाइल बनाएंगी, लेकिन जो प्लेटफॉर्म्स सारी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं तो वहाँ पे तो आइडियली यही है कि आप अपनी वो सारी सर्विसेज ही मेंशन करें कि जो भी आपको जिनका काम मिल सकता है, ताकि जब आप क्लाइंट को पिच करें तो आपको बार बार अपनी प्रोफाइल एडिट ना करनी पड़े या क्लाइंट को वो रेलेवेंट सब्जेक्ट ऐसा ना हो कि वो मिले ही ना कि जी आपकी प्रोफाइल में।
ठीक है। जी राणा जीशान। यस सर, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर। काइंडली मैंने आपकी पेज पे रिक्वेस्ट सेंड की हुई, अभी तक वो एक्सेप्ट नहीं हुई, पेंडिंग आ रही है, उसकी वजह से फिर सर ग्रुप की फेसबुक पेज पे सर, फेसबुक पेज पे सर ग्रुप की के लिए आप यार सुबह मिस नाइला को मैसेज करें, तो मैंने बताया कि एडमिन्स और इस तरह के जितने भी एडमिशन रिलेटेड स्टाफ है ना वो मिस नाइला डील कर रही होती है। ठीक है सर, थैंक यू। जी बुशरा वसीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम सर मेरे दो तीन क्वेश्चन थे, मैं भूल गई, इतनी देर से वेटिंग पे हूँ मैं। लिख के रख लिया करें ना। पहला तो मैं लिखा था वो डिलीट हो गया मैंने, चले खाए वो। उसमें मैं बोल रही थी कि एक तो बस ये कि आप जो ना फेसबुक पे मत करा करें कोई भी, मतलब करा करें जो भी है आप इन्फॉर्म करते हैं, लेकिन आप एक दफा व्हाट्सएप ग्रुप पे भी जो ना सेंड कर दिया करें असाइनमेंट ना, क्योंकि मैं मुझे नहीं पता बाकी सबका, लेकिन मैं इतना फेसबुक यूज नहीं करती हूँ, तो अगर व्हाट्सएप पे कर देंगे तो मैं ज्यादा अपडेट रहूंगी इस चीज से, क्योंकि आप व्हाट्सएप पे भी करते हैं हर चीज का मैसेज, तो अगर लेक्चर और बाकी जो असाइनमेंट्स है उनका भी कर देंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। देखिए बेसिकली ये है कि व्हाट्सएप ग्रुप जो है ना वो तो वैसे ही मुझे तो बोल दिया गया कि इसको आप जब चाहें बंद कर सकते हैं, बट द ओनली थिंग इज कि क्योंकि आपकी वो इनिशियल प्रैक्टिस व्हाट्सएप ग्रुप की थी, इस वजह से उसको थोड़ा जो है ना उसकी क्लासेस की जो लिंक है वो शेयर कर देते हैं। रीजन ये होता है कि व्हाट्सएप ना लाइक एक वो होता है, एक टैब पे होता है हमारे पास, फेसबुक खोलना पड़ता है बार बार ना। हाँ, अब वो बहुत मुश्किल, थोड़ी मेहनत कर लें आप, ऑनलाइन बिजनेस की फील्ड में आ रही है, थोड़ा फैमिलियर हो जाए। हाँ, लेकिन फिर भी वो ज्यादा इजी रहेगा, वो रिमेम्बर लाइक एक याद रहता है कि हाँ ये काम है हमारे पास करने को। फेसबुक हर कोई नहीं, मतलब मैं नहीं खोल रही हूँ, मुझे बाकी का नहीं पता। चलें आपका असाइनमेंट ही है, अब आप रोज खोलेंगी फेसबुक। ठीक है, और एक क्वेश्चन ये था मेरा कि मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजमेंट में हमारे पास क्या क्या चीजें आ जाती हैं, मतलब इंक्लूडिंग मैं कंटेंट की बात नहीं कर रही, मैं जैसे एड्स वगैरह हो गए वो सब मार्केटिंग में आता है या वीडियोज वगैरह आती हैं? अगर मैं जैसे फर्स्ट टाइम अभी फ्रीलांस कर रही हूँ तो उसमें अगर मैं, मुझे मार्केटिंग एडवर्टाइजमेंट का इतना नहीं पता, लेकिन अगर मैं एड्स लगा रही हूं तो वो मार्केटिंग और एडवर्टाइजमेंट में आता है जी, या वो ग्राफिक में आता है? नहीं, वो बेसिकली तो आता है वो सोशल मीडिया मार्केटिंग या डिजिटल मार्केटिंग, लेकिन है तो वो भी मार्केटिंग, तो मार्केटिंग की फील्ड ही आप इसको कंसीडर करेंगे। हाँ, एडवर्टाइजिंग बेसिकली आप क्या कर रहे हैं, आप सोशल मीडिया पे एड्स चला रहे हैं टू मार्केट अ ब्रांड और टू जनरेट सेल्स फॉर इट, तो वो ब्रांड मार्केट भी हो रहा है और उसकी सेल्स भी आ रही है, तो दोनों सूरतों में आप क्या कर रहे हैं, एड्स के थ्रू मार्केटिंग और सेल्स कैंपेन चला रहे हैं। एड्स इज लाइक नॉर्मल एड, नॉट वीडियो, सिर्फ एड। कोई भी आप एड चला लें, आप इमेज एड चला लें, आप वीडियो एड चला लें, कैरोसेल चला लें, जितनी भी फी ऑफर करते हैं ना फेसबुक, तो वो कंसीडर तो उनको एड्स ही कहते हैं। फेसबुक पे हर जगह या सिर्फ और सिर्फ लाइक जो बेसिक हमारे पास नॉर्मल एप्स हैं उनमें, हर ऐप पे हम एड्स चला सकते हैं? नहीं, वैसे तो फेसबुक पे भी चला सकते हैं, ट्विटर, लिंक्डइन, गूगल, हर जगह ऐड चला सकते हैं आप। इट डिपेंड्स कि आप अपनी टारगेट मार्केट कहाँ ढूंढ रही हैं और आपकी टारगेट मार्केट है कितनी प्रिसाइज और वो आपको किस तरह से आपकी स्ट्रेटजी क्या है बेसिकली उसको ग्रैब करने की। अच्छा, मतलब ये सारी चीज अगर हम ऐड किसी भी लाइक वेबसाइट का किसी भी उस पे चला रहे हैं ऐप्स पे, तो हम उसको मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजमेंट काउंट करेंगे, लेकिन हम उसको वो काउंट, मतलब दोनों काउंट करेंगे। आप उसको डिजिटल मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग कंसीडर कर सकते हैं, उसके बाद जो ग्राफिक और कंटेंट है वो एडवर्टाइजिंग का पार्ट आ जाएगा, क्योंकि जब आप कोई ऐड बनाएंगे तो उसमें ऑब्वियसली उसको डिजाइन भी करेंगे, उस पे कोई कंटेंट भी लिखेंगे, तो ये सब चीजें मिलके एक ऐड बनाएंगे और उस ऐड को फिर आप फेसबुक के ऐड मैनेजर्स के थ्रू उसको प्रमोट करेंगे या मार्केट करेंगे। ओके, तो यानी कि हम अपना टाइटल अगर मैं रखूं तो मैं ये रखूं सोशल मीडिया मार्केटिंग। हाँ, रख सकती है। और एक और क्वेश्चन था कि आप जो ना आगे जाकर हमें वेब डिजाइनिंग पूरा बताएंगे किस तरह होता है, वेब डिजाइनिंग किस तरह क्रिएट? वेब डिजाइनिंग जो मेन पूरा है कि किस तरह से डिजाइन होती है वो आपको टेक्निकल कोर्स में मिलेगी, हम आपको एक ओवरव्यू दे देंगे कि किस तरह की वेबसाइट्स बनती हैं, किस तरह से
रास्ता दिखा देंगे हम आपको एटलीस्ट। तो उसका पूरा सॉफ्टवेयर होता है? हाँ, सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं, आप कस्टम कोडिंग भी कर सकती हैं। जैसे हमने वर्डप्रेस और शॉपिफाई की बात की थी, तो ये बिल्ट इन टूल्स प्रोवाइड करते हैं जिससे आपको वेबसाइट बनाना इजी हो जाता है। चलो सही, थैंक यू। वेलकम जी। रबिया जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। मेरा ये सवाल था कि जो है मैंने, मेरे पास एक प्रपोजल आया था, तो उसमें वो फ्रेशर्स के लिए था कि आप टाइपिंग कर रहे हैं, तो उसमें उन्होंने डिटेल्स मुझे ये बताई कि आपका डेली वर्क है टाइपिंग करने का, 7 short topics की आपने जो है वो टाइपिंग करनी है, और 3 members जो है वो ज्वाइन करने हैं। तो ये जो है वो फेक प्रपोजल्स होते हैं, मतलब इनको नहीं करना चाहिए? हाँ, जहाँ पे आपको इस तरह की चीज लग रही हो ना कि जी ये मुझसे एक ऐसा एडिशनल काम करा रहे हैं जिसमें या तो मैं नेटवर्किंग कर रही हूँ इसके लिए कहीं ना कहीं, कि 3 लोगों को और लेकर आए, फिर वो 3 लोग और 3 लोगों को लेकर आएंगे, तो ये जो है ना इसको पिरामिड स्कीम बोलते हैं, और ये जो है ना इलीगल है बेसिकली। तो इसमें जो है ना वो नहीं होना, इससे इम्प्रेस नहीं होना, बड़े अट्रैक्टिव से लगते हैं, बट यू नीड टू मेक श्योर कि आप इसमें ना जाए तो बेहतर है। जी हफ्सा। जी शाहनवाज खान। सलाम अलैकुम सर। वालेकुम सलाम। सर जी, मैं आपसे कह रहा था कि इस सारी वेबसाइट के ऊपर प्रोफाइल बनानी है हमने, और उसके लिए मैं तो ये कर रहा था कि मैं वर्ड के ऊपर अपनी सारी चीजों को अलाइन कर रहा था, और आज जिस तरीके से आपने हमें और दूसरी स्किल्स के बारे में बताया, तो कुछ स्किल्स ऐसी थी कि जो कि मैचअप थी और कुछ हद तक हम उसको कर भी सकते हैं, तो अभी हम अगर प्रोफाइल बना लें और उसमें ये सारी चीजें लिख दें, और मतलब आगे लेक्चर में हमें चीजें मिलती जा रही हैं जिसको हम ऐड ऑन कर सकते हैं, सारी चीजें कर सकते हैं, तो बार बार प्रैक्टिस अच्छा नहीं है कि एक दफा इस चीज को कंप्लीट करके हम उसको फाइनल करें? देखिए, कॉन्टेंट की जहाँ बात है ना, वो आप चाहें तो एक दफा ही कर सकते हैं, लेकिन अभी फॉर द टाइमिंग अकाउंट क्रिएशन के लिए आपको कुछ ना कुछ तो वहाँ कॉन्टेंट डालना है, क्योंकि अगर आपके अकाउंट क्रिएट नहीं होते हैं ना, तो आगे जब आपको कॉन्टेंट सिखाया जाएगा ना, तो उसके लिए फिर आपको उन पेजेस पे जाना कि जी अच्छे काम करें, अब आप अपने अबाउट सेक्शन पे जाएं, अब आप अपने पोर्टफोलियो सेक्शन पे जाएं, तो आप जा ही नहीं सकेंगे, आपके अकाउंट क्रिएट नहीं होंगे, तो इसलिए अकाउंट क्रिएट कर लें, उसको भरना जो है ना वो हम आगे की क्लासेस में फिल करेंगे उसकी सारी डिटेल्स, ठीक है? ठीक है सर, ठीक है। ओके जी शेरजान। शेरजान लाइन में दोबारा लगे हो ना? अच्छा चलें जी। ओके गाइस, सर आप मुझसे कुछ कहना चाह रहे थे? नहीं नहीं, मैं शेरजान से बात कर रहा हूँ। जी बोले शेरजान। योर पेमेंट हैज बीन रिजेक्टेड, कह रहा है सर जब मैं अपना कार्ड डालता हूँ तो। मेरे ख्याल में आप जो है ना, आप अपना अकाउंट की वो पेमेंट मांग रहे हैं, इसको जो ना मुझे, मैं आपको व्हाट्सएप मैसेज करें, मैं आपको रिप्लाई करता हूं इसको। ओके, मेरा आपने किया हुआ सर, मैं आपको दोबारा मैसेज करता हूं। ठीक है जी हफ्सा, आप अपना व्हाट्सएप कर सकती हैं मुझे इशू। अस्मा, आप भी मुझे व्हाट्सएप कर दें क्या इशू है आपका। ठीक है गाइस, आज रैप अप सर, वो सर वो ज़ुहैब इस्माइल का कॉन्टेक्ट मिल सकता है क्या? ज़ुहैब इस्माइल इस वक्त हाजिर है तो दे दें यार। नहीं सर, वो कुछ दिनों से आ भी नहीं रहे, और वो फेसबुक पे भी उनका नहीं है कोई आईडी। बस छोड़े फिर, मूव ऑन। राइट सर, ठीक है। आयशा आप भी मैसेज कर दें। ओके गाइस, बाकी कल हम इसको कंटिन्यू करते हैं आगे। अल्लाह हाफिज़।